ख़वातीन हज़रात अस्सलाम अलैकुम और यौम पाकिस्तान के हवाले से मुनक़िदा इस कुल पाकिस्तान महफिल मुशायरा में खुश आमदेद। मैं आपका मेज़बान शमून हाशमी। ख़वातीन हज़रात 63वां साल हो गया उस क़रारदाद पाकिस्तान को जो आज ही के दिन लफ्ज़ों में ढली और मुसलमानान बरे सग़ीर का मुश्तरका तराना हो गई। लफ्ज़ों के इसी तकद्दस को सलाम पेश करने और ख़ुशी की साथ को ख़ुद हुरमत हर्फ के इजहार के साथ मनाने आज हमने ज़हमत दी है उनको जो लफ्ज़ों के खालिक भी हैं और जज्बों के तर्जुमान भी, हमारे मोअज़्ज़ज़ शोराए किराम। अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का तारुफ करवाने से पहले मैं आपको एक दिलचस्प अमर से आगाह करता चलूँ और वह ख़ुद आज की इस महफिल मुशायरा की माहियत है। ख़वातीन हज़रात, आपने पाकिस्तान टेलीविज़न के पाँचों मराकज़ से बारहा मैराथन ट्रांसमिशन को चारों पाँचों मराकज़ से बैक वक्त होते हुए देखा और आज ख़बरों के इस दौर में न्यूज़ नाइट के हवाले से आप अक्सर देखते हैं कि एक मरकज़ में बैठे हुए साहब दूसरे मरकज़ में बैठे हुए साहब से बराह रास्त गुफ्तगू करते हैं और आप देखते हैं। मुशायरे के हवाले से आज यही तजर्बा पाकिस्तान टेलीविज़न ने भी किया है। हमारे पाँचों मराकज़ में हमारे मोअज़्ज़ज़ शोराए कराम मौजूद हैं और जिनका कलाम आप सुन भी पाएंगे और उनकी दाद जो आप किसी और मरकज़ से भी देख सकते हैं कि ये भी हो सकता है कि शेर इस्लामाबाद मरकज़ से आए और दाद आप क्वेटा से सुने। सो अब मैं अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का तारुफ करवाता चलूँ। हमारे इस्लामाबाद मरकज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब अहमद फराज, उनके साथ तशरीफ़ फरमा हैं जनाब अनवर मसूद साहब, अनवर मसूद साहब के साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब इफ्तिखार आरिफ साहब और इफ्तिखार आरिफ साहब के साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मोहम्मद इजहारुल हक। ख़वातीन हज़रात, हमारा क्वेटा मरकज़, अब हम आपको क्वेटा लिए चलते हैं। सरज़मीन बलूचिस्तान, एक ऐसी सरज़मीन कि जहाँ के जिसने जाम दुर्रक मस्त तवक्कुली और अताशात जैसे साहिबान बयान पैदा किए कि जिनके परतौ से फरोज़ा हैं हज़ारों के दिमाग। हमारे क्वेटा मरकज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब इमदाद निज़ामी, जनाब आबिद शाह आबिद, जनाब शराफत अब्बास और जनाब ओरिया मकबूल जान। अब हम आपको लिए चलते हैं अपने पेशावर मरकज़, पेशावर रहमान बाबा और खुशहाल खान खटक की वो सरज़मीन के जिसके गैरत भी मंसूब और जिससे एक अजीम लफ्ज़ों का इजहार भी मंसूब। हमारे पेशावर मरकज़ में इस वक्त तशरीफ़ रखते हैं जनाब खातिर गज़नवी साहब, उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मोहसिन एहसान साहब, जनाब मोहसिन एहसान साहब के साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब सईद अहमद अख्तर साहब और जनाब सईद अहमद अख्तर साहब के साथ तशरीफ़ फरमा जनाब सुल्तान सुकून साहब। और अब ख़वातीन व हज़रात, चले चलिए उस शहर बेमिसाल की जानिब कि जिसे शहर इकबाल कहा जाए तो बेजाना होगा। सरज़मीन इकबाल, आज इस शहर से हम हर्फ की हुरमत का इजहार सुने कि जहाँ इसी मीनार पाकिस्तान के साए तले क़रारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई। हमारे लाहौर मरकज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब शहज़ाद अहमद साहब, जनाब शहज़ाद अहमद साहब के साथ तशरीफ़ फरमा जनाब डॉक्टर रियाज मजीद साहब, डॉक्टर रियाज मजीद साहब के साथ जनाब अमजद इस्लाम अमजद साहब, अमजद साहब के साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब खालिद अहमद साहब और जनाब खालिद अहमद साहब के साथ तशरीफ़ फरमा जनाब अताहुल्ला कासमी साहब और मोहतरमा यास्मीन हमीद। लाहौर मरकज़ के बाद ख़वातीन हज़रात, मैं आपको लिए चलूँ अब अपने मरकज़ कराची में। कराची मरकज़ के जो शहर कायद भी कि जहाँ आसूदा खाक वो हस्ती के जिसने इस मुमलिकत को बनाया ही नहीं बल्कि एक अहद को बदल डाला, ये वो यहाँ वो आसूदा खाक के जिसने पाकिस्तान को नाम दिया, हमें कौम बना दिया और फिर बिखरे हुए लोगों को एक सांचे में ढाला, एक लड़ी में पिरोया और बना पाकिस्तान। हमारे कराची मरकज़ में आप देख रहे हैं कराची मरकज़, यहाँ हमारे बहुत ही मोहतरम शोराए किराम तशरीफ़ रखते हैं। मेरी सआदत के मैं इनका तारुफ करवा पाऊँ, यहाँ तशरीफ़ फरमा है जनाब ताबिश देहलवी साहब, जनाब ताबिश देहलवी साहब के साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब जमीलुद्दीन आली साहब, जनाब जमीलुद्दीन आली साहब के साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब रागिब मुरादाबादी साहब,
जनाब राग़िब मुरादाबादी साहब के साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब हिमायत अली शायर साहब। हिमायत अली शायर साहब के साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब सरशार सिद्दीकी साहब। जनाब सरशार सिद्दीकी साहब के साथ तशरीफ़ फरमा जनाब पीरज़ादा कासिम साहब। और जनाब पीरज़ादा कासिम साहब के साथ तशरीफ़ फरमा मोहतरमा वजाहत नसीम। जी महफिल मुशायरा का मैं बाज़ाब्ता आगाज़ करूं, और यह आगाज़ हो रहा है ख़वातीन हज़रात हमारे क्वेटा मरकज़ में बैठे हमारे नौजवान शायर जनाब ओरिया मकबूल जान साहब से। मैं जनाब ओरिया मकबूल जान साहब से दरख्वास्त करूंगा कि जनाब ओरिया मकबूल जान साहब के कई और हवाले भी, ओरिया मकबूल जान आजकल सहाफ़त में भी कलम उठाए हुए हैं, हम उनके कॉलम देखते रहते हैं पढ़ते रहते हैं, इसके अलावा ये कि वो हमारे बहुत अच्छे कॉम्पेयर भी हैं। जनाब ओरिया मकबूल जान, जनाब ओरिया मकबूल जान, जनाब ओरिया मकबूल जान, जनाब ना पूछो बीते 56 साल मेरी नींद न टूटी आए लाख जहां भौचाल, मेरी नींद न टूटी आए लाख जहां भौचाल, सूरज निकले इस धरती पर तोड़े नींद का जाल, सूरज निकले इस धरती पर तोड़े नींद का जाल, 56 साल पलटने वाला उतरे ऐसा साल, 56 साल पलटने वाला उतरे ऐसा साल। और एक गज़ल के चंद शेर पेश खिदमत हैं। उम्र की फसल जर्द में ख्वाब था एक बचा लिया, उम्र की फसल जर्द में ख्वाब था एक बचा लिया, दिल के खंडर नसीब में तुमको कहीं छुपा लिया, दिल के खंडर नसीब में तुमको कहीं छुपा लिया, मिलके किसी से हंस लिए छुप के कहीं पे रो लिए, मिलके किसी से हंस लिए छुप के कहीं पे रो लिए, दुख जो मिला वो सह लिया सुख जो मिला सुना लिया, दुख जो मिला वो सह लिया सुख जो मिला सुना लिया, अश्क थे रोशनी की लौ रात कटी तो उनके साथ, अश्क थे रोशनी की लौ रात कटी तो उनके साथ, दिन को हजार काम थे वक्त कहीं बिता लिया, दिन को हजार काम थे वक्त कहीं बिता लिया, और नींद भी क्या जब मिली तेरे फिराक में हमें, नींद भी क्या जब मिली तेरे फिराक में हमें, दिल में हवाए याद ने बिस्तर कहीं बिछा लिया, नींद भी क्या जब मिली तेरे फिराक में हमें, दिल में हवाए याद ने बिस्तर कहीं बिछा लिया। और शेर पेश खिदमत है, शहरे सितम नसीब में उम्रे रवां का जिक्र क्या, शहरे सितम नसीब में उम्रे रवां का जिक्र क्या, खुद वो बुझा बुझा रहा जिसने दिया जला लिया, खुद वो बुझा बुझा रहा जिसने दिया जला लिया, जां की अमां मिले किसे खोले कोई जुबां कहां, जां की अमां मिले किसे खोले कोई जुबां कहां, चेहरे हर एक ने पढ़ लिए सबने ही दुख सुना लिया, चेहरे जां की अमां मिले किसे खोले कोई जुबां कहां, चेहरे हर एक ने पढ़ लिए सबने ही दुख सुना लिया, उम्र की फसल जर्द में ख्वाब था एक बचा लिया। छप्पन साल पलटने वाला उभरे ऐसा साल, ये थे जनाब ओरिया मकबूल जान। और अब हमारे कोटा मरकज़ी में तशरीफ़ रखते हैं जनाब शराफ़त अब्बास साहब। मैं जनाब शराफ़त अब्बास साहब से दरख्वास्त करूँगा कि वो हमें अपने कलाम से नवाजें। तीन शेर वतन की नज़र, उसके बाद एक गज़ल आपकी खिदमत में पेश करूँगा। मताए फिक्र बहारे नज़र वतन से है, मताए फिक्र बहारे नज़र वतन से है, जहाँ में जो भी है ऐ दीदावर वतन से है, और वतन के सुम्बुलो रिहां से बढ़ के खारिज के, वतन के सुम्बुलो रिहां से बढ़ के खारिज के, वतन के मुल्क सुलेमां से बढ़ के खाक इसकी, वतन के मुल्क सुलेमां से बढ़ के खाक इसकी,
ये खाक ही मेरी पहचान और तेरी भी, ये खाक ही मेरी पहचान और तेरी भी, वो मेरा फन हो के तेरा हुनर वतन से है, वो मेरा फन हो के तेरा हुनर वतन से है। गजल के चंद अशआर। हिसारे शब में फुसूकार बनना पड़ता है, हिसारे शब में फुसूकार बनना पड़ता है, खुद अपने वास्ते मैयार बनना पड़ता है, हिसारे शब में फुसूकार बनना पड़ता है, खुद अपने वास्ते मैयार बनना पड़ता है, खुद अपने गिर्द फसीलें उठानी पड़ती हैं, खुद अपने गिर्द फसीलें उठानी पड़ती हैं, खुद अपनी राह की दीवार बनना पड़ता है, और खुद अपने तूर पे बिजली गिरानी पड़ती है, खुद अपने तूर पे बिजली गिरानी पड़ती है, फिर अपना तालिबे दीदार बनना पड़ता है, खुद अपने तूर पे बिजली गिरानी पड़ती है, फिर अपना तालिबे दीदार बनना पड़ता है, और कभी खुद अपनी ही कीमत घटानी पड़ती है, कभी खुद अपनी ही कीमत घटानी पड़ती है, कभी खुद अपनी ही कीमत घटानी पड़ती है, कभी खुद अपना खरीदार बनना पड़ता है, कभी खुद अपनी ही कीमत घटानी पड़ती है, कभी खुद अपनी ही कीमत घटानी पड़ती है, कभी खुद अपना खरीदार बनना पड़ता है। ये शुगले बादव मीना हर एक के बस का नहीं, ये शुगले बादव मीना हर एक के बस का नहीं, कि मैं कशी में तो खुददार बनना पड़ता है, ये शुगले बादव मीना हर एक के बस का नहीं, कि मैं कशी में तो खुददार बनना पड़ता है, और पियो के मुफ्त लगा दी है खूने दिल की कशीद। फैज़ साहब का मिसरा है, पियो के मुफ्त लगा दी है खूने दिल की कशीद, सखावतों में तो जीदार बनना पड़ता है, सखावतों में तो जीदार बनना पड़ता है, हम ऐसे रिंद मिजाजों को वक्त आने पर, हम ऐसे रिंद मिजाजों को वक्त आने पर, अमीने जुब्बा ओ दस्तार बनना पड़ता है, हम ऐसे रिंद मिजाजों को वक्त आने पर, अमीने जुब्बा ओ दस्तार बनना पड़ता है, हिसारे शब में फुसूकार बनना पड़ता है, खुद अपने वास्ते मैयार बनना पड़ता है। जी, कभी खुद अपनी ही कीमत घटानी पड़ती है, कभी खुद अपना खरीदार बनना पड़ता है। जनाब शराफत अब्बास हमारे क्वेटा मरकज में मौजूद थे, और अब ख़वातीन हज़रात हम आपको लिए चल रहे हैं अपने कराची मरकज़ में, कि जहाँ हमारी इस महफिल मुशायरा में हमारी एक बहुत अच्छी शायरा मोहतरमा वजाहत नसीम साहिबा तशरीफ़ रखती हैं। अब चलते हैं हम अपने क्वेटा कराची मरकज़ में, और मैं दरख्वास्त करूँगा मोहतरमा वजाहत नसीम साहिबा से कि हम अपने कलाम से नवाजें, कि हम अपने कलाम से नवाजें। तीन अशार यौम पाकिस्तान के हवाले से। हम कैसे आज़ाद हुए ये एक कहानी है, हम कैसे आज़ाद हुए ये एक कहानी है, बात क़याम पाकिस्तान से आगे जानी है, हम कैसे आज़ाद हुए ये एक कहानी है, बात क़याम पाकिस्तान से आगे जानी है। कायद आज़म का ये तोहफ़ा हमको दिल से कबूल, कायद आज़म का ये तोहफ़ा हमको दिल से कबूल, अपने वतन की आज़ादी पर जान लुटानी है। कायद आज़म का ये तोहफ़ा हमको दिल से कबूल, अपने वतन की आज़ादी पर जान लुटानी है। यौम पाकिस्तान फ़कत इस अहद की है तजदीद, यौम पाकिस्तान फ़कत इस अहद की है तजदीद, अज़्म व अमल से ये धरती गुलजार बनानी है। यौम पाकिस्तान फ़कत इस अहद की है तजदीद,
अज़्म व अमल से ये धरती गुलजार बनानी है। और अब एक नज़्म नज़र कायद, होता नहीं यूं ही तो किसी बात का इजहार, होता नहीं यूं ही तो किसी बात का इजहार, तारीख अमर करती है सच्चाई के किरदार। होता नहीं यूं ही तो किसी बात का इजहार, तारीख अमर करती है सच्चाई के किरदार। ये अर्ज़ वतन आपका एहसान है पैहम, ए कायद आज़म, ए कायद आज़म। होता नहीं यूं ही तो किसी बात का इजहार, तारीख अमर करती है सच्चाई के किरदार। ये अर्ज़ वतन आपका एहसान है पैहम, ए कायद आज़म, ए कायद आज़म। इस पाक वतन से जो अकीदत है बहुत है, और अपनी अकीदत में सदाकत भी बहुत है, फिर भी हमें लगता है बहुत जज्बा दिल कम, ए कायद आज़म, ए कायद आज़म। इस पाक वतन से जो अकीदत है बहुत है, और अपनी अकीदत में सदाकत भी बहुत है, फिर भी हमें लगता है बहुत जज्बा दिल कम, ए कायद आज़म, ए कायद आज़म। ये खाक बदन खाक वतन तेरे लिए है, ये तेरी मोहब्बत का जो एहसास मुझे है, लहराए हमेशा तेरी चाहत का ये परचम, ए कायद आज़म, ए कायद आज़म। होता नहीं यूं ही तो किसी बात का इजहार, तारीख अमर करती है सच्चाई के किरदार। ये अर्ज़ वतन आपका एहसान है पैहम, ए कायद आज़म, ए कायद आज़म। जी, इस पाक वतन से जो अकीदत है बहुत है, और अपनी अकीदत में सदाकत भी बहुत है। मोहतरमा वजाहत नसीम अपना कलाम पेश कर रही थीं हमारे कराची मरकज़ से। ख़वातीनों हज़रात, अब ज़रा हम अपना चेहरा मोड़ते हैं लाहौर की जानिब, और चले चलते हैं शहर इकबाल की जानिब, के जहाँ हमारे बहुत ही मोअज़्ज़ज़ शोराए किराम तशरीफ़ रखते हैं। वहीं तशरीफ़ रखती हैं हमारे मोहतरमा यास्मीन हमीद साहिबा। मैं मोहतरमा यास्मीन हमीद साहिबा से गुजारिश करूँगा कि हमें अपने कलाम से नवाजे। रायगा दूर के सारे ही सफ़र हैं मेरे, रायगा दूर के सारे ही सफ़र हैं मेरे, इसी मिट्टी में सभी लालो गोहर हैं मेरे। रायगा दूर के सारे ही सफर हैं मेरे, इसी मिट्टी में सभी लालो गोहर हैं मेरे। और अपनी एक सुबह की थोड़ी सी तमाजत दे दे, अपनी एक सुबह की थोड़ी सी तमाजत दे दे, तुझे मालूम है भीगे हुए पर हैं मेरे। क्या बात है। अपनी एक सुबह की थोड़ी सी तमाजत दे दे, तुझे मालूम है भीगे हुए पर हैं मेरे। क्या बात है। और कौन कहता है कि मौसम यहाँ सरसब्ज नहीं, कौन कहता है कि मौसम यहाँ सरसब्ज नहीं, कौन कहता है कि बेसाया शजर है मेरे। और क्यों किसी और को ताबीर की हरियाली दें, क्यों किसी और को ताबीर की हरियाली दें, क्यों ना मुझ पर ही खिलें ख्वाब अगर हैं, क्यों किसी और को ताबीर की हरियाली दें, क्यों ना मुझ पर ही खिलें ख्वाब अगर हैं मेरे। एक गजल, पूरी बात और पूरा किस्सा कौन लिखेगा, पूरी बात और पूरा किस्सा कौन लिखेगा, कितना मुश्किल था ये रास्ता कौन लिखेगा। और दिन और रात के आधे आधे बंटवारे में, दिन और रात के आधे आधे बंटवारे में, कितना कम था किसका हिस्सा कौन लिखेगा। दिन और रात के आधे आधे बंटवारे में,
कितना कम था किसका हिस्सा कौन लिखेगा और किन हाथों ने कैसे कैसे पत्थर काटे किन हाथों ने कैसे कैसे पत्थर काटे कैसे लोहे को पिघलाया कौन लिखेगा और किसने सूरज की आंखों में आंखें डाली किसने दिन का बोझ उठाया कौन लिखेगा और कितनी देर को हरियाली ने आंखें खोली कितनी देर को हरियाली ने आंखें खोली कितनी देर को बादल बरसा कौन लिखेगा कितनी देर को हरियाली ने आंखें खोली कितनी देर को बादल बरसा कौन लिखेगा और जंगल में गुम हो जाने वाले रास्ते पर जंगल में गुम हो जाने वाले रास्ते पर कितनी धूप थी कितना साया कौन लिखेगा जंगल में गुम हो जाने वाले रास्ते पर जंगल में गुम हो जाने वाले रास्ते पर कितनी धूप थी कितना साया कौन लिखेगा और शहर जला तो किसने उसकी राख समेटी शहर जला तो किसने उसकी राख समेटी कितना था किसका सरमाया कौन लिखेगा शहर जला तो किसने उसकी राख समेटी कितना था किसका सरमाया कौन लिखेगा और आखिरी शेर है कि गिरती दीवारों में सांस कहाँ थी बाकी गिरती दीवारों में सांस कहाँ थी बाकी और कहाँ तक बिखरा मलबा कौन लिखेगा गिरती दीवारों में सांस कहाँ थी बाकी और कहाँ तक बिखरा मलबा कौन लिखेगा जंगल में गुम हो जाने वाले रास्ते पर कितनी धूप थी कितना साया कौन लिखेगा जी कितनी देर को बादल बरसा कौन लिखेगा यास्मीन हमीद हमें अपने कलाम से नवाज रही थी हमारे लाहौर मरकज से और अब ख्वातीन हजरात लाहौर से मैं आपको लिए आता हूँ अपने ही शहर इस्लामाबाद में कि जहाँ हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मोहम्मद इजहारुल हक साहब मैं जनाब इजहारुल हक साहब से दरख्वास्त करूँगा कि हमें अपने कलाम से नवाजें वतन के हवाले से तीन चार अशार यही मिट्टी सोना चांदी है जैसी भी है यही मिट्टी सोना चांदी है जैसी भी है यही मिट्टी अपनी मिट्टी है जैसी भी है यही मिट्टी सोना चांदी है जैसी भी है यही मिट्टी अपनी मिट्टी है जैसी भी है इसी मिट्टी से हम फूटेंगे कौपल बनकर इसी मिट्टी से हम फूटेंगे कौपल बनकर यही मिट्टी माँ हमें जनती है जैसी भी है इसी मिट्टी से हम फूटेंगे कौपल बनकर यही मिट्टी माँ हमें जनती है जैसी भी है इसी मिट्टी में अजदाद की मिट्टी शामिल है इसी मिट्टी में अजदाद की मिट्टी शामिल है यही खून रगों में बनती है जैसी भी है यही खून रगों में बनती है जैसी भी है इसी मिट्टी ने हमें बादल और हवाएं दी इसी मिट्टी ने हमें बादल और हवाएं दी यही छू के फलक को आती है जैसी भी है इसी मिट्टी से जैतून के बाग उगाएंगे बहुत बहुत इसी मिट्टी से जैतून के बाग उगाएंगे यही गरनाता यही सिसली है जैसी भी है बहुत उम्दा सर बहुत उम्दा बहुत कमाल जी इसी मिट्टी से जैतून के बाग उगाएंगे
इसी मिट्टी से जैतून के बाग उगाएंगे, यही गरनाता यही सिसली है, जैसी भी है, यही मिट्टी सोना चांदी है, जैसी भी है, यही मिट्टी अपनी मिट्टी है, जैसी भी है। बहुत एक गजल पेश कर रहा हूँ जी शायद। समर पत्थर के हैं, पेड़ों का साया ही नहीं है। समर पत्थर के हैं, पेड़ों का साया ही नहीं है, तो क्या कोई परिंदा चहचहाया ही नहीं है। समर पत्थर के हैं, पेड़ों का साया ही नहीं है, तो क्या कोई परिंदा चहचहाया ही नहीं है। मैं ऐसा बाग हूँ जिस पर कभी बादल न बरसा। मैं ऐसा बाग हूँ जिस पर कभी बादल न बरसा। मैं ऐसा खेत हूँ जो लहलहाया ही नहीं है। बहुत। मैं ऐसा बाग हूँ जिस पर कभी बादल न बरसा। मैं ऐसा खेत हूँ जो लहलहाया ही नहीं है। जबीनों चश्म और माहो सितारा सबको देखा। बाबा। जबीनों चश्म और माहो सितारा सबको देखा। दिया सच पूछिए तो कोई भाया ही नहीं है। जबीनों चश्म और माहो सितारा सबको देखा। दिया सच पूछिए तो कोई भाया ही नहीं है। उतारी हमने शर्मा की सुनहरी धूप दिल में। वाह। उतारी हमने शर्मा की सुनहरी धूप दिल में, मगर इस सैरगाह में कोई आया ही नहीं है। उतारी हमने शर्मा की सुनहरी धूप दिल में, मगर इस सैरगाह में कोई आया ही नहीं है। अभी से क्यों तनाबें बहरो बर की खिंच गई हैं। अभी से क्यों तनाबें बहरो बर की खिंच गई हैं। अभी तो वाकया मैंने सुनाया ही नहीं है। अभी से क्यों तनाबें बहरो बर की खिंच गई हैं। अभी से क्यों तनाबें बहरो बर की खिंच गई हैं। अभी तो वाकया मैंने सुनाया ही नहीं है। अभी से क्यों तनाबें बहरो बर की खिंच गई हैं। अभी तो वाकया मैंने सुनाया ही नहीं है। हजारों हैं कभी तादाद कम होने नहीं दी। हजारों हैं कभी तादाद कम होने नहीं दी, कि हमने दोस्तों को आजमाया ही नहीं। बहुत उम्दा सर, बहुत उम्दा सर। हजारों हैं कभी तादाद कम होने नहीं दी है। हजारों हैं कभी तादाद कम होने नहीं दी, कि हमने दोस्तों को आजमाया ही नहीं है। हजारों हैं कभी तादाद कम होने नहीं दी, कि हमने दोस्तों को आजमाया ही नहीं है। समर पत्थर के हैं, पेड़ों का साया ही नहीं है, तो क्या कोई परिंदा चहचहाया ही नहीं है। बहुत बहुत खूबसूरत। अभी से क्यों तनाबे बहरोबर की खिंच गई हैं। अभी तो वाकया मैंने सुनाया ही नहीं है। मोहम्मद इजहारुल हक साहब हमें अपने कलाम से नवाज रहे थे। अब ख्वातीनो हज़रात, हम एक दफ़ा फिर आपको लिए चल रहे हैं अपने क्वेटा मरकज़ में, कि जहाँ तशरीफ़ फरमा हैं जनाब आबिद शाह आबिद साहब। मैं आबिद शाह आबिद साहब से दरख्वास्त करूँगा कि हमें अपने कलाम से नवाजें। शुक्रिया। वतन के लिए चंद मिसरे हैं। बिस्मिल्लाह। तेरी चाहत है सहाबे रोशनी, तेरी चाहत है सहाबे रोशनी, तेरी चाहत है सहाबे रोशनी, तू मोहब्बत का हसीन उनवान है। वाह वाह वाह, तू मोहब्बत का हसीन उनवान है। तेरा हर जर्रा मिसाले आफताब, तेरा हर जर्रा मिसाले आफताब,
उसने आइंदा की तू पहचान है। तेरा हर जर्रा मिसाल आफताब, उसने आइंदा की तू पहचान है। है वफाओं के लिए मैयार तू, है वफाओं के लिए मैयार तू। तू हमारी जान है दिलदार तू। गजल के चंद शेर पता हूँ जनाब। जामी साहब मतलार बिस्मिल्लाह। बेनवा है दिल अब तक, बेनवा है दिल अब तक, बेनवा है दिल अब तक रोजगारे हस्ती में। बेनवा है दिल अब तक रोजगारे हस्ती में। बेसबात ही ठहरे हम दयारे हस्ती में। बेनवा है दिल अब तक रोजगारे हस्ती में। बेसबात ही ठहरे हम दयारे हस्ती में। और क्या अजब कि हमको भी कुछ यकीन आ जाता। क्या अजब कि हमको भी कुछ यकीन आ जाता। लज्जत नजारा है रह गुजार हस्ती। क्या अजब कि हमको भी कुछ यकीन आ जाता। लज्जत नजारा है रह गुजार हस्ती में। और हर नफस यही इमकान सब हमारा अपना है। हर नफस यही इमकान सब हमारा अपना है। हर नफस वही तावान जानकार हस्ती। हर नफस यही इमकान सब हमारा अपना है। हर नफस वही तावान जानकार हस्ती में। सर पे साएबां सूरज और हम के तशना हैं। सर पे साएबां सूरज और हम के तशना हैं। हर नजर सराबा सा रेगजार हस्ती। सर पे साएबां सूरज और हम के तशना हैं। हर नजर सराबा सा रेगजार हस्ती में। मक्ता अर्ज किया है कि मान पड़ गई आबिद दर्द की हर एक सूरत। मान पड़ गई आबिद दर्द की हर एक सूरत। सांस सांस डूबे हैं हम खुमार हस्ती। मान पड़ गई आबिद दर्द की हर एक सूरत। सांस सांस डूबे हैं हम खुमार हस्ती में। बेनवा है दिल अब तक रोजगार हस्ती में। बेसबात ही ठहरे हम दयार हस्ती में। बेसबात ही ठहरे हम निगार हस्ती में। जनाब आबिद शाह आबिद साहब अपना कलाम हमें सुना रहे थे हमारे कोयटा मरकज़ से। और अब ख़वातीनो हज़रात हम चले चलते हैं अपने पेशावर मरकज़ में कि जहाँ तशरीफ़ रखते हैं जनाब सुल्तान सुकून साहब। मैं जनाब सुल्तान सुकून साहब से दरख्वास्त करूँगा कि हमें अपने कलाम से नवाजें। वतन की नज़र पेश करता हूँ। हज़ार जहाँ से फिदा तुझ पे आए वतन के जहाँ। हजार जहाँ से फिदा तुझ पे आए वतन के जहाँ। खराम करते हैं सर फख्र से उठाए हुए। खराम करते हैं सर फख्र से उठाए हुए। वो वक्त याद है जब दस्त बस्ता रहते थे हम। वो वक्त याद है जब दस्त बस्ता रहते थे हम। दरे फरंग पे कल्बो नजर झुकाए हुए। वो वक्त याद है जब दस्त बस्ता रहते थे हम। दरे फरंग पे कल्बो नजर झुकाए हुए। और नहीं है जिसका वतन उसकी हैसियत क्या है। नहीं है जिसका वतन उसकी हैसियत क्या है। फलक से टूट के बिखरा हुआ कोई तारा। नहीं है जिसका वतन उसकी हैसियत क्या है। फलक से टूट के बिखरा हुआ कोई तारा। और नहीं है जिसका वतन उसकी मंजिलत क्या है। नहीं है जिसका वतन उसकी मंजिलत क्या है।
किसी शजर से गिरा खुश्क बर गया वारा। गजल के चंद शेर पेश करता हूँ। बज़ाहिर तो उसे हमने भुला रखा हुआ है, बज़ाहिर तो उसे हमने भुला रखा हुआ है, मगर दिल ने उसी से राबता रखा हुआ है। बज़ाहिर तो उसे हमने भुला रखा हुआ है, मगर दिल ने उसी से राबता रखा हुआ है। और बिछड़ कर हमसे वो खुद भी बहुत होगा पशीमां, बिछड़ कर हमसे वो खुद भी बहुत होगा पशीमां, अभी बिछड़ कर हमसे वो खुद भी बहुत होगा पशीमां, अभी इस ज़म में दिल मुब्तला रखा हुआ है। बिछड़ कर हमसे वो खुद भी बहुत होगा पशीमां, अभी इस ज़म में दिल मुब्तला रखा हुआ है। और कशिश अब कोई भी रखी नहीं जीने में अपने, कशिश अब कोई भी रखी नहीं जीने में अपने, कि ये तो हमने अपना जी कड़ा रखा हुआ है। कशिश कोई नहीं रखी हुई जीने में अपने, कि ये तो हमने अपना जी कड़ा रखा हुआ है। और मसाइल इस कदर दरपेश हैं अब जिंदगी ने, मसाइल इस कदर दरपेश हैं अब जिंदगी ने, हमें तकसीम करके जा बजा रखा हुआ है। मसाइल इस कदर दरपेश हैं अब जिंदगी ने, हमें तकसीम करके जा बजा रखा हुआ है। और शेर है कि पलट आए मेरे अहबाब फसले गुल की मानिंद, पलट आए मेरे अहबाब फसले गुल की मानिंद, अभी जख्म ताल्लुक को हरा रखा हुआ। पलट आए मेरे अहबाब फसले गुल की मानिंद, अभी जख्म ताल्लुक को हरा रखा हुआ है। और मकता है कि मैं खिल उठा सुकून उसने जो रस्मन मुझसे पूछा, मैं खिल उठा सुकून उसने जो रस्मन मुझसे पूछा, ये तुमने हाल क्या अपना बना रखा हुआ है। मैं खिल उठा सुकून उसने जो रस्मन मुझसे पूछा, ये तुमने हाल क्या अपना बना रखा हुआ है। बज़ाहिर तो उसे हमने भुला रखा हुआ है, मगर दिल ने उसी से राबता रखा हुआ है। जनाब सुल्तान सुकून साहब का कलाम। और पेशावरी में हमारे एक और शायर हमारे मेहमान तशरीफ़ रखते हैं, जनाब सईद अहमद अख्तर साहब। मैं जनाब सईद अहमद अख्तर साहब से मुल्तमिस हूँ कि हमें अपने कलाम से नवाजें। यौम पाकिस्तान की मुनासबत से चंद अशार। आओ सलाम भेजें, आओ गुलाब लिखें, हर शबनमी वरक पर 100 माहताब लिखें। आओ सलाम भेजें, आओ गुलाब लिखें, हर शबनमी वरक पर 100 माहताब लिखें। फिर जश्न यौम गुल है आज़ादी वतन का, फिर जश्न यौम गुल है आज़ादी वतन का, आओ के आरजू का एक और बाब लिखें। हर दुश्मनी भुलाकर उम्मीद के कलम से फूलों की पत्तियों पर खुशियों के ख्वाब लिखें। हर दुश्मनी भुलाकर उम्मीद के कलम से फूलों की पत्तियों पर खुशियों के ख्वाब लिखें। हजरत गज़ल के चंद शेर पेश करते हैं। गुल क्या के साथ खार भी मगरूर हो गया, गुल क्या के साथ खार भी मगरूर हो गया, तेरा मिजाज शहर का दस्तूर हो गया। गुल क्या के साथ खार भी मगरूर हो गया, तेरा मिजाज शहर का दस्तूर हो गया।
क्या बात जाने मेरी जुबान से निकल गई, क्या बात जाने मेरी जुबान से निकल गई, पल भर में कोई मुझसे बहुत दूर हो गया। क्या बात, क्या बात, क्या बात जाने मेरी जुबान से निकल गई, पल भर में कोई मुझसे बहुत दूर हो गया। और गुजरे थे इस तरफ से तेरी जुल्फ के चमन, गुजरे थे इस तरफ से तेरी जुल्फ के चमन, झोंका हवा का मुफ्त में मशहूर हो गया। गुजरे थे इस तरफ से तेरी जुल्फ के चमन, झोंका हवा का मुफ्त में मशहूर हो गया। और हजरत शेर है कि हर दाग जल के बन गया सूरज का दायरा, हर दाग जल के बन गया सूरज का दायरा, हर फूल अपनी शाख का नासूर हो गया। और वो चांद जब से बस गया आकर पड़ोस में, वो चांद, शुक्रिया, वो चांद जब से बस गया आकर पड़ोस में, तारा मेरे नसीब का बेनूर हो गया। और हजरत आखिरी शेर है कि थी जिसको चेहरा चेहरा बिखरने की आरजू, थी जिसको चेहरा चेहरा बिखरने की आरजू, वो शख्स अपनी ज़ात में महसूर हो गया। थी जिसको चेहरा चेहरा बिखरने की आरजू, वो शख्स अपनी ज़ात में महसूर हो गया। गुल क्या के साथ खार भी मगरूर हो गया, तेरा मिजाज शहर का दस्तूर हो गया। जाने मेरी जुबान से निकल गई, पल भर में कोई मुझसे बहुत दूर हो गया। ख़वातीन हज़रात, बहुत दूर से करीब आने और फिर कहीं दूर जाने का सिलसिला जारी है। अब मैं आपको लिए चल रहा हूँ अपने लाहौर मरकज़ में कि जहाँ तशरीफ़ रखते हैं जनाब अताउल हक कासमी साहब। मैं कासमी साहब से मुल्तमिस हूँ कि हमें अपने कलाम से नवाजें। चंद शेर वतन के लिए। मेरे वतन, ऐ मेरे सपने तेरे सपने देखूँ, मेरे वतन ऐ मेरे सपने तेरे सपने देखूँ, आँख खुले तो करिया करिया रंग बिखरते देखूँ, घर से सीना तान के निकले तेरे छैल छबीले, घर से सीना तान के निकले तेरे छैल छबीले, चारों जानिब हंसती आंखें हंसते चेहरे देखूं, और मेरे हर एक सांस में तेरे नाम के घुंघरू बाजे, मेरे हर एक सांस में तेरे नाम के घुंघरू बाजे, आंखें बुझते बुझते तेरे ख्वाब जजीरे देखूं, आंखें बुझते बुझते तेरे ख्वाब जजीरे देखूं, घने दरख्तों गहरी छाओं सब्ज हवाओं वाले, घने दरख्तों गहरी छाओं सब्ज हवाओं वाले, मैं तेरी दहलीज पे बैठा तेरे रास्ते देखूं, घने दरख्तों गहरी छाओं सब्ज हवाओं वाले, मैं तेरी दहलीज पे बैठा तेरे रास्ते देखूं। एक गजल का मतलब, उसे अब भूल जाने का इरादा कर लिया है, उसे अब भूल जाने का इरादा कर लिया है, भरोसा गालिबन खुद पर ज्यादा कर लिया है, उसे अब भूल जाने का इरादा कर लिया है, भरोसा गालिबन खुद पर ज्यादा कर लिया है। थोड़ी सी इस तरफ भी नजर होनी चाहिए, थोड़ी सी इस तरफ भी नजर होनी चाहिए, ये जिंदगी तो मुझसे बसर होनी चाहिए। आए हैं लोग रात की दहलीज फांद कर, आए हैं लोग रात की दहलीज फांद कर, इनके लिए नवीद सहर होनी चाहिए। आए हैं लोग रात की दहलीज फांद कर, इनके लिए नवीद सहर होनी चाहिए, वो जानता नहीं तो बताना फजूल है, वो जानता नहीं तो बताना फजूल है, उसको मेरे गमों की खबर होनी चाहिए।
वो जानता नहीं तो बताना फजूल है, उसको मेरे गमों की खबर होनी चाहिए। मस्जिद से हो रही है अता फज्र की अजा, मस्जिद से हो रही है अता फज्र की अजा, अब तो मेरे नगर में सहर होनी चाहिए। मस्जिद से हो रही है अता फज्र की अजा, अब तो मेरे नगर में सहर होनी चाहिए। तीन शेर और पेश करता हूँ। कहीं गुलाब में हूँ और कहीं बबूल में हूँ, कहीं गुलाब में हूँ और कहीं बबूल में हूँ, किसी की याद में हूँ और किसी की भूल में हूँ। मेरी तलाश में निकले ना काफिले वाले, दिखाई दूंगा अभी रास्ते की धूल में हूँ। मेरी तलाश में निकले ना काफिले वाले, दिखाई दूंगा अभी रास्ते की धूल में हूँ। मैं वो दुआ हूँ अता जो हर एक लब पर है, बस इतना है कि अभी अरसा कबूल में हूँ। मैं वो दुआ हूँ अता जो हर एक लब पर है, बस इतना है कि अभी अरसा कबूल में हूँ। वो जानता नहीं तो बताना फजूल है, उसको मेरे गमों की खबर होनी चाहिए। अताउल हक कासमी साहब का कलाम। ख़वातीन हज़रात, अब लाहौर मरकज़ से आपने जनाब अताउल हक कासमी को सुना, अब हम चले चलते हैं अपने क्वेटा मरकज़ में कि जहाँ तशरीफ़ फरमा है जनाब इमदाद निज़ामी साहब। मैं मुल्तमिस हूँ कि अपने कलाम से, कि हमें अपने कलाम से नवाजें। ये सिलसिला चलता रहेगा, आप देखते रहेंगे कि हम एक शहर से आपको दूसरे शहर लिए जाते रहेंगे। फराज़ साहब यहाँ तशरीफ़ रखते हैं। फराज़ साहब ने एक बार कहा था कि सभी दिलों के करीब नज़र से दूर, वो सिलसिला भी अब ख़त्म हुआ कि हम आपको इस कौमी नशरियाती रबते पर नज़र के भी करीब लाए हैं, दिलों से भी करीब लाए हैं। चले चलते हैं क्वेटा इमदाद निज़ामी साहब। यौम पाकिस्तान के हवाले से चंद शेर। जाना तेरी चाह में मैंने एक सदी तक दुख झेला था, जाना तेरी चाह में मैंने एक सदी तक दुख झेला था, तेरी कुर्बत की चाहत में नगरी नगरी दिल भटका था, और प्यासी नजरें हर चेहरे में तेरा चेहरा ढूंढ थकी थी, प्यासी नजरें हर चेहरे में तेरा चेहरा ढूंढ थकी थी, दिल दीवाना हर धड़कन में तेरी ही माला जपता था, और तेरा पैकर एक तसव्वुर एक तखय्युल एक तमन्ना, सोच की हर एक दौराहे पर सौ सौ रूप बदल लेता था, और फिर वो लम्हा भी आया उम्मीदों का गुलशन महका, और फिर वो लम्हा भी आया उम्मीदों का गुलशन महका, मैंने तेरा रूप सलोना बाम पे जलवागर देखा था, मैंने तेरा रूप सलोना बाम पे जलवागर देखा था, मेरी एक सदी की चाहत एक हसीं पैकर में ढली थी, मेरी एक सदी की चाहत एक हसीं पैकर में ढली थी, कितने प्यार से मैंने तेरा एक प्यारा सा नाम रखा था, कितने प्यार से मैंने तेरा एक प्यारा सा नाम रखा था, वो मेरी सारी उम्र का हासिल मेरे हर एक दिन का उजाला, मेरी सारी उम्र का हासिल मेरे हर एक दिन का उजाला, कैसे भूल सकूंगा उसको वो दिन आज के दिन आया, कैसे भूल सकूंगा उसको वो दिन आज के दिन आया था। उस तारीख सास लम्हे के बाद भी हमने एक तवील जिंदगी गुजारी। अब कुछ तस्करा उसका एक गजल के चंद शेर। क्या यकीन का तस्करा हमने गुमा भी खो दिए, क्या यकीन का तस्करा हमने गुमा भी खो दिए, तेज चलकर हमने मंजिल के निशान भी खो दिए, तेज चलकर हमने मंजिल के निशान भी खो दिए, जिनसे वाबस्ता थी खुशियां जिनसे थे मंसूब गम, जिनसे वाबस्ता थी खुशियां जिनसे थे मंसूब गम,
वो जमीनें भी गईं, वो आसमां भी खो दिए, और जो बहारे जिंदगी थे, जो थे पतझड़ का सुकूत, जो बहारे जिंदगी थे, जो थे पतझड़ का सुकूत, वो चमन भी गुम हुए, वो खाकदान भी खो दिए, वो चमन भी गुम हुए, वो खाकदान भी खो दिए, है फकत गर्दे सफर अब अपने चेहरों की शनाख्त, है फकत गर्दे सफर अब अपने चेहरों की शनाख्त, दामने दिल के सभी जख्म नेहा भी खो दिए, दामने दिल के सभी जख्म नेहा भी खो दिए, जिन पे हम लहराते परचम थे वो ऐवान ढह गए, जिन पे हम लहराते परचम थे वो ऐवान ढह गए, जिनकी गर्दे राह थे वो कारवां भी खो दिए, जिनकी गर्दे राह थे वो कारवां भी खो दिए, और मकता है कि हम निजामी उनकी नजरों में हैं भूली दास्तां, हम निजामी उनकी नजरों में हैं भूली दास्तां, जिनकी खातिर हमने सब नामो निशान भी खो दिए, जिनकी खातिर हमने, हम निजामी उनकी नजरों में हैं भूली दास्तां, जिनकी खातिर हमने सब नामो निशान भी खो दिए, वो क्या यकीन का तस्करा हमने गुमा भी खो दिए, तेज चलकर हमने मंजिल के निशान भी खो दिए। मैंने तेरा रूप सलोना बाम पे जलवा गर देखा था। जनाब इमदाद निज़ामी साहब हमारे क्वेटा मरकज़ में। अब ख़वातीन हज़रात हम एक बार फिर चले चल रहे हैं अपने लाहौर मरकज़ में कि वहाँ तशरीफ़ फरमा है जनाब खालिद अहमद साहब। जनाब खालिद अहमद साहब अपना कलाम पेश कीजिएगा। एक नज़्म है, ऐ मेरे ख्वाबों के हरम, ऐ मेरे पाक वतन, ऐ मेरे ख्वाबों के हरम, तू मेरी आस का दरिया, मेरी उम्मीद का नम, ऐ मेरे पाक वतन, ऐ मेरे ख्वाबों के हरम, हिद्दतें दी मेरे अफकार को पल पल तेरे सहराओं ने, हिद्दतें दी मेरे अफकार को पल पल तेरे सहराओं ने, शिद्दतें दी मेरे जज्बात को दम दम तेरे दरियाओं ने, मेरा आफाक हुनर चमकाए तेरे सहराओं की उसत, तेरे दरियाओं का रम, ऐ मेरे पाक वतन, ऐ मेरे ख्वाबों के हरम। आज एक अजमत रफ्ता की झलक है मेरी तदबीरों में, आज एक अजमत रफ्ता की झलक है मेरी तदबीरों में, ऐ वतन अब मेरे ख्वाबों की चमक है तेरी तामीरों में, ऐ वतन अब मेरे ख्वाबों की चमक है तेरी तामीरों में, मेरा आफाक नजर महकाए एक गुले जज्बे तामीर कदम ताब कदम, ऐ मेरे पाक वतन, ऐ मेरे ख्वाबों के हरम, रंग पाएगा तमद्दुन, रंग पाए रुख तहजीब ने क्या क्या तेरे मेयारों से, रंग पाए रुख तहजीब ने क्या क्या तेरे मेयारों से, खैर मांगेगा तमद्दुन अभी सदियों तेरे मीनारों से, रंग पाए रुख तहजीब ने क्या क्या तेरे मेयारों से, खैर मांगेगा तमद्दुन अभी सदियों तेरे मीनारों से, धूप निकली कभी बादल छाए तेरी मट्टी पे रहा यूं मेरे मौला का करम, ऐ वतन पाक वतन, ऐ मेरे ख्वाबों के वतन। एक नज़्म के चंद सत्र हैं। ये आवाजों की दुनिया है, ये आवाजों की दुनिया है, इन आवाजों की दुनिया में मेरी आवाज की पहचान तुझसे है, ये आवाजों की दुनिया है, इन आवाजों की दुनिया में मेरी आवाज की पहचान तुझसे है, ये दुनिया कुलज़मे रेगे रवां है और हम
इसकी बेकरानी में। ये दुनिया पुल्ज में रेगे रवा है और हम इस बेकरानी में हवा की सीटियां थे, मौजे आवाज़े सहरा थे। वाह वाह। हवा की रेत के रुख पर उड़ती रेत के जर्रे, दिनों की धूप में जगमग सितारे बन के जलते थे। हवा के रुख न जाने कौन इस बेआब दरिया में बगुलों के सफीने डाल देता था। हवा की बाग पर क्या जानिए किसका तसर्रुफ था। ये आंखें भी हवाए कुलज़मे रेगे रवां के साथ चलता इस्तेआरा थी। ये आंखें मौजे रेगे रवां के जोर से कटता किनारा थी। ये घर आबाद थे बस एक तहयुर की हवाओं में। ये आवाजों की दुनिया थी, इस आवाजों की दुनिया में मेरी आवाज की पहचान तुझसे। जी, ये आवाज़ों की दुनिया है, इन आवाज़ों की दुनिया में मेरी पहचान तुझसे है। जनाब खालिद अहमद साहब का कलाम। लाहौर मरकज़ी में तशरीफ़ रखते हैं जनाब अमजद इस्लाम अमजद साहब। हम साहब आपसे मैं दरख्वास्त करूं कि अपने कलाम से नवाजिए। पहले वतन के लिए एक नज़्म लिखें, ऐ अर्ज़े वतन हम तेरे लिए एक नज़्म लिखें। एक नज़्म लिखें, ऐ अर्ज़े वतन हम तेरे लिए एक नज़्म लिखें। तितली के परों से रंग चुने, उन साजों से आहंग चुने जो रूह में बजते रहते हैं, और ख्वाब बुने उन फूलों के जो तेरी महक से वाबस्ता हर आंख में सजते रहते हैं। हर अक्स हो जिसमें लासानी, हम ऐसा एक अरजंग चुने, तितली के परों से रंग चुने और नज्म लिखें। वो नज्म के जिसके हरफों जैसे हर्फ किसी अबजद में नहीं। वो नज्म के जिसके हरफों जैसे हर्फ किसी अबजद में नहीं। वो रंग उतारे लफ्जों में जो कौसे कजा की जद में नहीं, और जिसकी हर एक सत्र में खुशबू ऐसे लहरें लेती हो जो वहमो गुमा की हद में नहीं। और जिसकी हर एक सत्र में खुशबू ऐसे लहरें लेती हो जो वहमो गुमा की हद में नहीं। और जब ये सब अनहोनी बातें, अनदेखी अनछुई चीजें एक दूजे में मिल जाएं तो नज्म बने। और जब ये सब अनहोनी बातें, अनदेखी अनछुई चीजें एक दूजे में मिल जाएं तो नज्म बने। ऐ अर्ज़े वतन वो नज्म बने जो अपनी बुनत में कामिल हो, जो तेरे रूप के शाया हो और मेरे हुनर का हासिल। ऐ अर्ज़े वतन वो नज्म बने जो अपनी बुनत में कामिल हो, जो तेरे रूप के शाया हो और मेरे हुनर का हासिल हो। ऐ अर्ज़े अमां ऐ अर्ज़े वतन तू शाद रहे आबाद रहे। ऐ अर्ज़े अमां ऐ अर्ज़े वतन तू शाद रहे आबाद रहे। मैं तेरा था मैं तेरा हूँ बस इतना तुझको याद रहे। मैं तेरा था मैं तेरा हूँ बस इतना तुझको याद रहे। इस किश्त हुनर में जो कुछ है कब मेरा है, सब तुझसे है सब तेरा है। इस किश्त हुनर में जो कुछ है कब मेरा है, सब तुझसे है सब तेरा है। ये हर्फ व सुखन ये लौह कलम सब उड़ती धूल मसाफत की सब जोगी वाला फेरा है। ये हर्फ व सुखन ये लौह कलम सब उड़ती धूल मसाफत की सब जोगी वाला फेरा है। सब तुझसे है सब तेरा है सब तेरा है सब तेरा है। अमजद साहब अपनी नज़्म से हमें सरफराज कर रहे थे। अब ख़वातीन हज़रात हम चले चलते हैं अपने कराची मरकज़ में। कराची मरकज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब कासिम पीरज़ादा साहब। कासिम साहब आपसे मैं मुल्तमिस कि हमें अपने कलाम से नवाजिए। पाकिस्तान के हवाले से चंद अशार मुलाहिज़ा फरमाइए। अर्ज़ करता हूँ कि ये सच है
वसत इफलाक में भी रोशनी है। ये सच है, वसत इफलाक में भी रोशनी है। मेरे वतन तेरी इस खाक में भी रोशनी है। ये सच है, वसत इफलाक में भी रोशनी है। मेरे वतन तेरी इस खाक में भी रोशनी है। वतन की खाके पुरनवार है लिबास मेरा, वतन की खाके पुरनवार है लिबास मेरा। सो मेरे दामने सतचाक में भी रोशनी है। वतन की खाके पुरनवार है लिबास मेरा, वतन की खाके पुरनवार है लिबास मेरा। सो मेरे दामने सत्याक में भी रोशनी है। अर्ज करता हूँ कि वतन के सुख भी हमारे थे, दुख भी अपने हैं। वतन के सुख भी हमारे थे, दुख भी अपने हैं। सो देख दीदाए नमनाक में भी रोशनी है। आदाब। वतन के सुख भी हमारे थे, वतन के सुख भी हमारे थे, दुख भी अपने हैं। सो देख दीदाए नमनाक में भी रोशनी है। ये सच है, वो सते इफलाक में भी रोशनी है। मेरे वतन तेरी इस खाक में भी रोशनी है। चंद अशार और, गजल नहीं, बस वतन के लिए अशार। वतन मेरा जज्बा मोहब्बत है और इजहार पा गया है। वतन मेरा जज्बा मोहब्बत है और इजहार पा गया है। मैं उसके दामन में बस रहा हूँ, वो मेरे दिल में समा गया है। वतन मेरा जज्बा मोहब्बत है और इजहार पा गया है। मैं उसके दामन में बस रहा हूँ, मैं उसके दामन में बस रहा हूँ, वो मेरे दिल में समा गया है। मैं अपने हुस्ने नज़र से इन मंजरों को कब तक संवारे जाऊँ। मैं अपने हुस्ने नज़र से इन मंजरों को कब तक संवारे जाऊँ। पसे नज़र एक गम भी चेहरा नुमा है और दिल दुखा गया है। मैं अपने हुस्ने नज़र से इन मंजरों को कब तक संवारे जाऊं। मैं अपने हुस्ने नज़र से इन मंजरों को कब तक संवारे जाऊं। पसे नज़र एक गम भी चेहरा नुमा है और दिल दुखा गया है। सवाद मंजिल में रहने वालों, बस एक नज़र उस तरफ भी देखो। सवाद मंजिल में रहने वालों, बस एक नज़र उस तरफ भी देखो। कहाँ तलक रह गुजर गई है, कहाँ तलक नक्श पा गया है। आदाब। सवाद मंजिल में रहने वालों, बस एक नज़र उस तरफ भी देखो। कहाँ तलक रह गुजर गई है, कहाँ तलक नक्श पा गया है। अर्ज करता हूँ चंद शेर के हैं। तेरे जिक्र से हम शाद काम पाकिस्तान, हैं तेरे जिक्र से हम शाद काम पाकिस्तान। दिलों पे नक्श है बस एक नाम पाकिस्तान। हैं तेरे जिक्र से हम शाद काम, हैं तेरे जिक्र से हम शाद काम पाकिस्तान। दिलों पे नक्श है बस एक नाम पाकिस्तान। हरे कमल से मुकद्दम उसी को सोचना है, हरे कमल से मुकद्दम उसी को सोचना है। तमाम जहद व अमल सुबह शाम पाकिस्तान। दिलों में शमे मोहब्बत जलाए रखना है, दिलों में शमे मोहब्बत जलाए रखना है। यही उजाला है तेरा पयाम पाकिस्तान, यही उजाला है तेरा पयाम पाकिस्तान। हमारे ख्वाब तमन्ना की है यही ताबीर,
हमारे ख्वाब तमन्ना की है यही ताबीर, हमारे ख्वाब तमन्ना का नाम पाकिस्तान, हमारे ख्वाब तमन्ना की है यही ताबीर, हमारे ख्वाब तमन्ना का नाम पाकिस्तान। उर्दू की ताना जनी का जवाब ताना जनी, उर्दू की ताना जनी का जवाब ताना जनी, सलाम हो तो सरापा सलाम पाकिस्तान। आदा। उर्दू की ताना जनी का जवाब ताना जनी, और सलाम हो तो सरापा सलाम पाकिस्तान। मुझे पसंद है मौजू गुफ्तगु मेरे लोग, मुझे पसंद है मौजू गुफ्तगु मेरे लोग, मुझे नसीब है हुस्न कलाम पाकिस्तान। मुझे पसंद है मौजू गुफ्तगु मेरे लोग, मुझे नसीब है हुस्न कलाम पाकिस्तान। मेरी शनाख्त यही खाके मेहर परवर है, मेरी शनाख्त यही खाके मेहर परवर है, मैं जगमगाऊँ तो मेरा है नाम पाकिस्तान। मेरी शनाख्त यही खाके मेहर परवर है, मेरी शनाख्त यही खाके मेहर परवर है, मैं जगमगाऊँ तो मेरा है नाम पाकिस्तान। तुझे हम अपनी तमन्ना से बढ़ के चाहते हैं, तुझे हम अपनी तमन्ना से बढ़ के चाहते हैं, सलाम तुझ पे बसद एहतराम पाकिस्तान। पुदनवार है लिबास मेरा तो मेरे दामने सच्चाक में भी रोशनी है। जनाब कासिम पीरज़ादा साहब और ख़वातीनों हज़रात, इस शहर खुशखिसाल कराची तक आए हैं तो जी जाता है कुछ देर और यहाँ ठहरे रहिए कि यहाँ तशरीफ़ फरमा है जनाब सरशार सिद्दीकी साहब। मैं आपसे मुल्तमिस हूँ कि हमें अपने कलाम से नवाजें, अपने कलाम से नवाजें। नज़्म पेश करता हूँ, पाकिस्तान के हवाले से है। इसका उन्वान है अर्ज़ वतन। अर्ज़ वतन क्या कहना, तेरी धरती पे जब पहला कदम रखा तो मेरे पाँव के छालों ने तेरी खाक के बोसे लिए। तेरी धरती पे जब पहला कदम रखा तो मेरे पाँव के छालों ने तेरी खाक के बोसे लिए, और तेरे मुशफिक आसमाने मेहरबाने मिसाले साहिबाने अब्रे रहमत दस्ते शफकत मेरे सर पर वो अजरक तान दी जो आज भी साया फिगन है। मेहरबानी मेहरबानी, तो मेरे पाँव के छालों ने तेरी खाक के बोसे लिए, और तेरे मुशफिक आसमाने मेहरबाने मिसाले साहिबाने अब्र रहमत दस्ते शफकत मेरे सर पर वो अजरक तान दी जो आज भी साया फिगन है। यही साया तो मफहूम वतन है, मेरे सर पर वो अजरक तान दी जो आज भी साया फिगन है। यही साया तो मफहूम वतन है, बन सुनिएगा। इसी साये में गुजरे मेरे दिन रात, इसी साये में गुजरे मेरे दिन रात, कभी अच्छे कभी नागुफ्ता हालात। इसी साये में गुजरे मेरे दिन रात, कभी अच्छे कभी नागुफ्ता हालात, कभी आँखों में तहरीर तशक्कुर, कभी आँखों में तहरीर तशक्कुर, कभी हरफ शिकायात, मिले मुझको ये यहीं दीवारों दर भी, मिले मुझको यहीं दीवारों दर भी, ज़हानत और मेहनत के समर भी, मेरा घर भी घराना भी तेरी देन, मेरा घर भी घराना भी तेरी देन, ये गोशा ये ठिकाना भी तेरी देन, ये इज्जत का खजाना भी तेरी देन।
मेरा घर भी, आज मेहरबानी, मेरा घर भी घराना भी तेरी देन, ये गोशा ये ठिकाना भी तेरी देन, ये इज्जत का खजाना भी तेरी देन, आखिरी बंद बहुत लंबा सफर तय कर चुका हूँ, बहुत लंबा सफर तय कर चुका हूँ, थक गया हूँ, बस अब जी चाहता है कि तेरी गोद में सर रख के तेरी खाक ओढ़ूँ और गहरी नींद सो जाओ। बहुत लंबा सफर तय कर चुका हूँ, थक गया हूँ, बस अब जी चाहता है कि तेरी गोद में सर रख के तेरी खाक ओढ़ूँ और गहरी नींद सो जाऊं, अदम की बेकरा शब तेरे ख्वाबों में बसर हो, अदम की बेकरा शब तेरे ख्वाबों में बसर हो, और मेरी मिट्टी तेरी मिट्टी में मिलकर मोतबर हो। मेरी मिट्टी तेरी मिट्टी में मिलकर मोतबर हो। जनाब सरशाह सिद्दीकी साहब और ख़वातीन हज़रात, अब अगर कराची से इस्लामाबाद आ ही गए हैं तो फिर यहीं ठहर जाइए कि यहाँ तशरीफ़ फरमा है जनाब अनवर मसूद साहब। अनवर मसूद साहब, आपसे गुजारिश कि अपने कलाम से नवाजें। जी इज़हारुल हक साहब ने वतन के हवाले से जो शेर पढ़े, जी मेरी रदीफ भी उनकी रदीफ से कुछ मिलती जुलती है, और इस सिलसिले में चार शेर। जी इशाद। जिस तरह की हैं ये दीवारें ये दर जैसा भी है, जिस तरह की हैं ये दीवारें ये दर जैसा भी है, सर छुपाने को मुयस्सर तो है घर जैसा भी है। जिस तरह की हैं ये दीवारें ये दर जैसा भी है, सर छुपाने को मुयस्सर तो है घर जैसा भी है, और चल पड़ा हूँ शौके बेपरवाह को मुर्शिद मान कर, चल पड़ा हूँ शौके बेपरवाह को मुर्शिद मान कर, रास्ता पुर पेच है या पुर खतर जैसा भी है, चल पड़ा हूँ शौके बेपरवाह को मुर्शिद मान कर, रास्ता पुर पेच है या पुर खतर जैसा भी है, सब गवारा है थकन सारी दुखन सारी चुभन, एक खुशबू के लिए है ये सफर जैसा भी है, सब गवारा है दुखन सारी थकन सारी चुभन, एक खुशबू के लिए है ये सफर जैसा भी है, वो तो है मखसूस इक तेरी मोहब्बत के लिए, तेरा अनवर बाहुनर या बेहुनर जैसा भी है, वो तो है मखसूस इक तेरी मोहब्बत के लिए, तेरा अनवर बाहुनर या बेहुनर जैसा भी है। गजल से पहले दो शेरी, कसरे हस्ती में निशान उसका भी क्या रह जाएगा, कसरे हस्ती बेनिशान उसका भी क्या रह जाएगा, नाम एक दीवारे इबरत पर लिखा रह जाएगा। दोबारा पढ़िए सर। कसरे हस्ती में निशान उसका भी क्या रह जाएगा, नाम एक दीवारे इबरत पर लिखा रह जाएगा, देख लेना घेर लेगी वो घनी जुल्मत उसे, अपने साये को भी जालिम ढूंढता रह जाएगा, अपने देख लेना घेर लेगी वो घनी जुल्मत उसे, अपने साये को भी जालिम ढूंढता रह जाएगा, उस घड़ी का खौफ लाजिम है के अनवर जिस घड़ी फरा साहब, उस घड़ी का खौफ लाजिम है कि अनवर जिस घड़ी धर लिए जाएंगे सब और सब धरा रह जाएगा, उस घड़ी का खौफ लाजिम है
उस घड़ी का खौफ लाजिम है कि अनवर जिस घड़ी धर लिए जाएंगे सब और सब धरा रह जाएगा। एक गजल की शेर इफ्तिखार भाई, हर कोई जुल्म का बढ़ता हुआ लश्कर देखे, हर कोई जुल्म का बढ़ता हुआ लश्कर देखे, कौन मिन कारे अबाबील में कंकर देखे। शुक्रिया। हर कोई जुल्म का बढ़ता हुआ लश्कर देखे, हर कोई जुल्म का बढ़ता हुआ लश्कर देखे, कौन मिनकारे अबाबील में कंकर देखे, कान बेताब के रंगों की सदा भी सुन लें, कान बेताब के रंगों की सदा भी सुन लें, आंख बेचैन के खुशबू का भी पैक कर देखे, आंख बेचैन के खुशबू का भी पैक कर देखे, अपनी हस्ती का शनासा नहीं देखा कोई, अपनी हस्ती का शनासा नहीं देखा कोई, वरना दीवारों पे आईने तो घर घर देखे, अपनी हस्ती का शनासा नहीं देखा कोई, वरना दीवारों पे आईने तो घर घर देखे, कोई देखे मेरी आंखों में सरापा उसका, कोई देखे मेरी आंखों में सरापा उसका, झील में अक्से दिलावेज़ सनोवर देखे, कोई देखे मेरी आंखों में सरापा उसका, झील में अक्से दिलावेज़ सनोवर देखे, इतने पुरहौल भला ख्वाब कहाँ होते हैं, इतने पुरहौल भला ख्वाब कहाँ होते हैं, जागती आंख ने क्या क्या नहीं मंजर देखे, इतने पुरहौल भला ख्वाब कहाँ होते हैं, जागती आंख ने क्या क्या नहीं मंजर देखे, हर कोई जुल्म का बढ़ता हुआ लश्कर देखे, कौन मिनकारे अबाबील में कंकर देखे। बहुत बहुत बहुत, हर कोई जुल्म का बढ़ता हुआ लश्कर देखे, कौन मिनकारे अबाबील में पत्थर देखे। जनाब अनवर मसूद साहब खुद कंकर देखे, माफ़ कीजिएगा। ख़वातीन हज़रात, अब हम चले जा रहे हैं अपने लाहौर मरकज़ में कि जहाँ तशरीफ़ रखते हैं जनाब रियाज मजीद साहब। मैं रियाज साहब से मुल्तमिस हूँ कि हमें अपने कलाम से नवाजें। कायद आज़म के हुज़ूर एक नज़्म के कुछ शेर जी। तेरे नहीं बदन की जसारतों की अता, तेरे नहीं बदन की जसारतों की अता, ये खुल्द अर्ज़ वतन तेरी कोशिशों की अता, तेरे नहीं बदन की जसारतों की अता, ये खुल्द अर्ज़ वतन तेरी कोशिशों की अता, और ये करिया है तेरे ताबीर याब मौसम के, ये करिया है तेरे ताबीर याब मौसम के, महकते और चमकते हुए दिनों की अता, ये करिया है तेरे ताबीर या मौसम के, महकते और चमकते हुए दिनों की अता, और चराग अपने हैं जिस नूर के अमानतदार, चराग अपने हैं जिस नूर के अमानतदार, वो है तेरी ही जमा ताब मशलों की अता, चराग अपने हैं जिस नूर के अमानतदार, वो है तेरी ही जमा ताब मशलों की अता, और असूल अज़्म के अल्फाज मोतबर तुझसे, असूल अज़्म के अल्फाज मोतबर तुझसे, रियाज़ से पाक दिनों की सियासतों की अता, असूल अज़्म के अल्फाज मोतबर तुझसे, रियाज़ से पाक दिनों की सियासतों की अता, और हराती नस्ल पे एहसान उस मसीहा के, हराती नस्ल पे एहसान उस मसीहा के, बढ़ेगी वक्त के साथ उसके फैसलों की अता, हराती नस्ल पे एहसान उस मसीहा के, बढ़ेगी वक्त के साथ उसके फैसलों की अता, और संभाल नखले अकीदा की टहनियों के गुलाब, संभाल नखले अकीदा की टहनियों के गुलाब,
जमी का रिज्क ना हो सब्ज मौसमों की अता, संभाल नकल अकीदा की टहनियों के गुलाब, जमी का रिज्क ना हो सब्ज मौसमों की अता। और वो जागता था कि हम लोग सो रहे थे रियाज, वो जागता था कि हम लोग सो रहे थे रियाज, हमारे ख्वाब भी थे उसके रखजगों की अता। वो जागता था कि हम लोग सो रहे थे रियाज, हमारे ख्वाब भी थे उसके रखजगों की अता। बदल के कुशेर जी, न रफ्तगां पे ना इन दगां पे रखा जाए, न रफ्तगां पे ना इन दगां पे रखा जाए, ये बारे कर्ज हमारी ही जहां पे रखा जाए, न रफ्तगां पे ना इन दगां पे रखा जाए, ये बारे कर्ज हमारी ही जहां पे रखा जाए। और गली में तेज हवा घर में तीरगी है बहुत, गली में तेज हवा घर में तीरगी है बहुत, चराग रखे कहाँ दिल कहाँ पे रखा जाए। गली में तेज हवा घर में तीरगी है बहुत, चराग रखे कहाँ दिल कहाँ पे रखा जाए। और बजा के मोहरों के खाने बदलने वाले हैं, बजा के मोहरों के खाने बदलने वाले हैं, सवाल ये है कि किसको कहाँ पे रखा जाए। बजा के मोहरों के खाने बदलने वाले हैं, सवाल ये है कि किसको कहाँ पे रखा जाए। और मुबारक उमड़े हुए पानियों की पैरा की, मुबारक उमड़े हुए पानियों की पैरा की, मगर नजर को खतर के निशान पे रखा जाए। मुबारक उमड़े हुए पानियों की पैरा की, मगर नजर को खतर के निशान पे रखा जाए। और अभी तो सोच में फूटी है सिद्ध की कौंपल, अभी तो सोच में फूटी है सिद्ध की कौंपल, अभी तो जहर ना मेरी जुबान पे रखा जाए। अभी तो सोच में फूटी है सिद्ध की कौंपल, अभी तो जहर ना मेरी जुबान पे रखा जाए। और फरोख्त के लिए आते दिनों का ख्वाब रियाज, फरोख्त के लिए आते दिनों का ख्वाब रियाज, नगर की सबसे पुरानी दुकान पे रखा जाए। फरोख्त के लिए आते दिनों का ख्वाब रियाज, नगर की सबसे पुरानी दुकान पे रखा जाए। न रफ्तगां पे ना इन दगां पे रखा जाए, ये बारे कर्ज हमारी ही जहां पे रखा जाए। न रफ्तगां पे ना इन दगां पे रखा जाए, ये बारे कर्ज हमारी ही जहां पे रखा जाए। जनाब रियाज मजीद साहब का कलाम। और ख़वातीन हज़रात, अब इस्लाम आबाद मरकज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब इफ्तिखार आरिफ साहब। मैं जनाब इफ्तिखार आरिफ साहब से मुल्तमिस हूँ अपने कलाम से नवाजें। मकाम शुक्र के उनवान गुफ्तगु हुए हम, मकाम शुक्र के उनवान गुफ्तगु हुए, हम यही बहार के दिन थे कि सुरखरू हुए हम, मकाम शुक्र के उनवान गुफ्तगू हुए हम, यही बहार के दिन थे कि सुरखरू हुए हम, जबीनों को बसत तस्लीम खम रखा गया है, जबीनों को बसत तस्लीम खम देखा गया है, बहुत नामुतमईन आँखों में नम देखा गया है, जबीनों को बसत तस्लीम खम देखा गया है, बहुत नामुतमईन आँखों में नम देखा गया है। रुफुए जख्म दैरीना की एक सूरत तो निकली, रुफुए जख्म दैरीना की एक सूरत तो निकली, जिधर देखा नहीं था कम से कम देखा गया। रफुए जख्म दैरीना की एक सूरत तो निकली, जिधर देखा नहीं था कम से कम देखा गया है, जबीनों को बसत तस्लीम खम देखा गया है, बहुत नामुतमईन आँखों में नम देखा गया है। हम अपने रफ्तगां को याद रखना चाहते हैं, हम अपने रफ्तगां को याद रखना चाहते हैं, दिलों को दर्द से आबाद रखना चाहते हैं,
हम अपने रफ्तगां को याद रखना चाहते हैं, दिलों को दर्द से आबाद रखना चाहते हैं। बहुत रौनक थी उनके दम कदम से शहरे जामे, बहुत रौनक थी उनके दम कदम से शहरे जामे, वही रौनक हम उनके बाद रखना चाहते हैं। बहुत रौनक थी उनके दम कदम से शहरे जामे, वही रौनक हम उनके बाद रखना चाहते हैं। बहुत मुश्किल ज़मानों में भी हम अहले मोहब्बत, बहुत मुश्किल ज़मानों में भी हम अहले मोहब्बत वफा पर इश्क की बुनियाद रखना चाहते हैं। बहुत मुश्किल ज़मानों में भी हम अहले मोहब्बत, बहुत मुश्किल ज़मानों में भी हम अहले मोहब्बत वफा पर इश्क की बुनियाद रखना चाहते हैं। कहीं ऐसा न हो हर्फ दुआ मफहूम खो दे, कहीं ऐसा न हो हर्फ दुआ मफहूम खो दे, दुआ को सूरत फरियाद रखना चाहते हैं। कहीं ऐसा न हो हर्फ दुआ मफहूम खो दे, कहीं ऐसा न हो हर्फ दुआ मफहूम खो दे, दुआ को सूरत फरियाद रखना चाहते हैं। कलम आलूदे नानो नमक रहता है फिर भी, कलम आलूदे नानो नमक रहता है फिर भी, जहां तक हो सके आजाद रखना चाहते हैं। कलम आलूदे नानो नमक रहता है फिर भी, जहां तक हो सके आजाद रखना चाहते हैं। हम अपने रफ्तगां को याद रखना चाहते हैं, दिलों को दर्द से आबाद रखना चाहते हैं। बहुत मुश्किल ज़मानों में भी हम अहले मोहब्बत वफा पर इश्क की बुनियाद रखना चाहते हैं। जनाब इफ्तिखार आरिफ साहब का कलाम। और अब ख़वातीन हज़रात, हम चले जा रहे हैं अपने पेशावर मरकज़ में कि वहाँ तशरीफ़ फरमा हैं जनाब मोहसिन एहसान साहब। मैं मोहसिन एहसान साहब से मुल्तमिस हूँ कि हमें अपने कलाम से नवाजें। चंद शेर वतन के हवाले से। चला है ओढ़ के जरकार पैरहन महताब, चला है ओढ़ के जरकार पैरहन महताब, जगर जगर है सितारे किरण किरण महताब, चला है ओढ़ के जरकार पैरहन महताब, जगर जगर है सितारे किरण किरण महताब, फलक पे तान गया कोई शामियाना ए अब्र, फलक पे तान गया शामियाने अब्र, फलक पे तान गया कोई शामियाना ए अब्र, इधर उधर से जमी पर है जौफिगन महताब, फलक पे तान गया कोई शामियाना ए अब्र, इधर उधर से जमी पर है जौफिगन महताब, मैं इसकी चांदनी पलकों से चुन रहा हूं कि है, मैं इसकी चांदनी पलकों से चुन रहा हूं कि है, मेरे लिए मेरा हर करिया वतन महताब, मैं इसकी चांदनी पलकों से चुन रहा हूं कि है, मेरे लिए मेरा हर करिया वतन महताब, चला है ओढ़ के जरकार पैरहन महताब, जगर जगर है सितारे किरण किरण। चंद शेर तहरीक पाकिस्तान के हवाले से। सामने शब के थी खड़ी बन के सवाल रोशनी, सामने शब के थी खड़ी बन के सवाल रोशनी, मेरे सफर के वक्त थी कितनी निढाल रोशनी, सामने शब के थी खड़ी बन के सवाल रोशनी, मेरे सफर के वक्त थी कितनी निढाल रोशनी, तीरा शबी की कोख से मैंने किरण निकाल ली, तीरा शबी की कोख से मैंने किरण निकाल ली, मेरा जलाल कहकशां मेरा जमाल रोशनी, तीरा शबी की कोख से
तीरा शबी की कोख से मैंने किरण निकाल ली, मेरा जलाल कहकशां, मेरा जमाल रोशनी, मैंने जमीन की तीरगी सैले सहर में ढाल दी, मैंने जमीन की तीरगी सैले सहर में ढाल दी, मेरा हुनर तजल्लियां, मेरा कमाल रोशनी, मैंने जमीन की तीरगी सैले सहर में ढाल दी, मेरा हुनर तजल्लियां, मेरा कमाल रोशनी, ऐसा लहू जलाइए शम्सो कमर न बुझ सके, ऐसा लहू जलाइए शम्सो कमर न बुझ सके, फिर न कहे कोई के है ख्वाबो ख्याल रोशनी, ऐसा लहू जलाइए शम्सो कमर न बुझ सके, फिर न कहे कोई के है ख्वाबो ख्याल रोशनी। शेर सुनिए कि लुत्फ़े निगाह दोस्त ने वक्त का रुख बदल दिया, लुत्फ़े निगाह दोस्त ने वक्त का रुख बदल दिया, सुबह फिराक तीरगी शाम विसाल रोशनी, लुत्फ़े निगाह दोस्त ने लुत्फ़े निगाह दोस्त ने वक्त का रुख बदल दिया, सुबह फिराक तीरगी शाम विशाल रोशनी, काविश दस्तो पा से है रौनक बज़्म जिंदगी, काविश दस्तो पा से है रौनक बज़्म जिंदगी, फर्श से ले के अर्श तक आज उछाल रोशनी, काविश दस्तो पा से है, काविश दस्तो पा से है रौनक बज़्म जिंदगी, फर्श से ले के अर्श तक आज उछाल रोशनी, लम्हा ब लम्हा सातें नूर के रूप में ढले, लम्हा ब लम्हा सातें नूर के रूप में ढले, मेरे वतन की खाक से ऐसी निकाल रोशनी, लम्हा ब लम्हा सातें, लम्हा ब लम्हा सातें नूर के रूप में ढले, मेरे वतन की खाक से ऐसी निकाल रोशनी, नूरे चफक से खाके जा और भी जर निगार कर, नूरे शफक से खाके जा और भी जर निगार कर, मोहसिन कम सुखन से कह शेर में ढाल रोशनी, नूरे शफक से खाके जा, नूरे शफक से खाके जा और भी जर निगार कर, मोहसिन कम सुखन से कह शेर में ढाल रोशनी, सामने शब के थी खड़ी बन के सवाल रोशनी, मेरे सफर के वक्त थी कितनी निढाल। तीरा शबी की कोख से मैंने किरण निकाल ली, मेरा जलाल कहकशां, मेरा जमाल रोशनी, जनाब मोहसिन एहसान। और अब ख़वातीन हज़रात, एक बार फिर हम रूए सुखन मोड़े दे रहे हैं कराची की जानिब के, जहाँ तशरीफ़ रखते हैं जनाब हिमायत अली शायर साहब। हिमायत साहब से दरख्वास्त के अपने कलाम से नवाजे। नज़्म का उनवान है मट्टी का कर्ज। अली साहब तवज्जो फरमाएं। हम के मुश्ते खाक हैं, हम के मुश्ते खाक हैं, खाक की इमलाक हैं, हम के मुश्ते खाक हैं, खाक की इमलाक हैं। तवज्जो फरमाएं कि खाक जिसका नम लहू, खाक जिसका नम लहू, खाक जिसका रम नमू, खाक जिसका नम लहू, खाक जिसका रम नमू, खाक का आहंग सौत, खाक का आहंग सौत, खाक चुप हो जाए मौत, खाक का आहंग सौत, खाक का आहंग सौत, खाक चुप हो जाए मौत, खाक की मीज़ान वक्त, खाक की मीज़ान वक्त, खाक का विजदान वक्त, और खाक का इम्कान वजूद,
खाक का इम्कान वजूद खाक ही बूदो नबूद, खाक ही बूदो नबूद हर उमुक हर इर्तफा, हर उमुक हर इर्तफा खाक का खत्ते शुआ, हर उमुक हर इर्तफा खाक का खत्ते शुआ और खाक बतने खैर व शर, खाक बतने खैर व शर खाक ही उम्मे बशर, खाक बतने खैर व शर खाक ही उम्मे बशर और नक्शे दस्ते आजरी, नक्शे दस्ते आजरी खाक की सूरत गरी, नक्शे दस्ते आजरी खाक की सूरत गरी और जलवे शम्स व कमर खाक का हुस्ने नज़र, जलवे शम्स व कमर खाक का हुस्ने नज़र, जिंदगी का हर शियार, जिंदगी का हर शियार खाक से है मुस्तार, जिंदगी का हर शियार खाक से है मुस्तार, आदब से हम के मुश्ते खाक हैं खाक की इमलाक हैं, हम के मुश्ते खाक हैं खाक की इमलाक हैं, हम के अपनी खाक के, हम के अपनी खाक के अपनी खाके पाक के, आप सूरतगर भी हैं बुद्ध भी हैं आज़र भी हैं, हम के अपनी खाक के अपनी खाके पाक के, आप सूरतगर भी हैं बुद्ध भी हैं आज़र भी हैं, ख्वाब भी ताबीर भी रंग भी तस्वीर भी, ख्वाब भी ताबीर भी रंग भी तस्वीर भी, लफ्ज भी आहंग भी मानियो अर्जंग भी, लफ्ज भी आहंग भी मानियो अर्जंग भी, रूप भी दर्पण भी हम, रूप भी दर्पण भी हम दिल भी हम धड़कन भी हम, दिल भी हम धड़कन भी हम और दर भी हम रोजन भी हम और तीरा भी रोशन भी हम, दर भी हम रोजन भी हम तीरा भी रोशन भी हम, खाक ये खाके वतन, खाक ये खाके वतन ये मताए जान तन, मेहरबान घर की तरह माँ की चादर की तरह, खाक ये खाके वतन ये मताए जान तन, मेहरबान घर की तरह माँ की चादर की तरह, हम पर जो कुछ फ़र्ज है, हम पर जो कुछ फ़र्ज है खाक ही का कर्ज है, हम पर जो कुछ फ़र्ज है खाक ही का कर्ज है, हम के मुश्ते खाक हैं खाक की इमलाक हैं। चंद अशार वतन के लिए। ऐसा एक फूल मेरे बाग में है, ऐसा एक फूल मेरे बाग में है, ऐसा एक फूल मेरे बाग में है, रोशनी जिसकी हर चिराग में है, ऐसा एक फूल मेरे बाग में है, रोशनी जिसकी हर चिराग में है, एक नक्शा जमीन पे है मौजूद, एक नक्शा जमीन पे है मौजूद, एक जन्नत मेरे दिमाग में, एक नक्शा जमीन पे है मौजूद, एक जन्नत मेरे दिमाग में है, किसके नशे में गर्क रहता हूँ, किसके नशे में गर्क रहता हूँ, कौन सी शय मेरे आयाग में है, किसके नशे में गर्क रहता हूँ, कौन सी शय मेरे आयाग में है, ये सफर खत्म होने वाला नहीं, ये सफर खत्म होने वाला नहीं, आग ही अपने ही सुराग में है, ये सफर खत्म होने वाला नहीं, आग ही अपने ही सुराग में है, मेरे खेतों में रंग बिखरे हैं, मेरे खेतों में रंग बिखरे हैं,
एक महकार दश्त व राग में है। बुसते हैं मेरी निगाहों में, बुसते हैं मेरी निगाहों में, एक जहां मेरे दिल के दाग में है। बुसते हैं मेरी निगाहों में, एक जहां मेरे दिल के दाग में है, जिसकी खुशबू में मस्त हूँ शहजाद, ऐसा एक फूल मेरे बाग में। अब एक गजल। रोज जीता रहता हूँ, रोज मरता रहता हूँ, रोज जीता रहता हूँ, रोज मरता रहता हूँ, मैं भी हर मुसीबत को जमा करता रहता हूँ। रोज जीता रहता हूँ, रोज मरता रहता हूँ, मैं भी हर मुसीबत को जमा करता रहता हूँ। सिर्फ चंद सदियों में किस तरह हो अंदाजा, सिर्फ चंद सदियों में किस तरह हो अंदाजा, हालते सुकून में हूँ या गुजरता रहता हूँ। सिर्फ चंद सदियों में किस तरह हो अंदाजा, हालते सुकून में हूँ या गुजरता रहता हूँ। एक शेर देखिएगा कि इब्तिदा से ही मुझको पस्तियों से रग़बत है, इब्तिदा से ही मुझको पस्तियों से रग़बत है, सीढ़ियां बनाता हूँ और उतरता रहता हूँ। इब्तिदा से ही मुझको पस्तियों से रग़बत है, सीढ़ियां बनाता हूँ और उतरता रहता हूँ। रोजे आफरीनश से एक अजाब हैं दोनों, रोजे आफरीनश से एक अजाब हैं दोनों, दिल सिमटता रहता है मैं बिखरता रहता हूँ। रोजे आफरीनश से एक अजाब हैं दोनों, दिल सिमटता रहता है मैं बिखरता रहता हूँ। कुछ खबर नहीं मुझको मेरे रूप कितने हैं, कुछ खबर नहीं मुझको मेरे रूप कितने हैं, वो भी मुझसे डरता है जिससे डरता रहता हूँ। कुछ खबर नहीं मुझको मेरे रूप कितने हैं, वो भी मुझसे डरता है जिससे डरता रहता हूँ। तैरती हैं हर जानिब बेशुमार तस्वीरें, तैरती हैं हर जानिब बेशुमार तस्वीरें, और मैं सदा इनमें रंग भरता रहता हूँ। तैरती हैं हर जानिब बेशुमार तस्वीरें, और मैं सदा इनमें रंग भरता रहता हूँ। एक समत ऐसी है जो कभी नहीं देखी, एक समत ऐसी है, एक समत ऐसी है जो कभी नहीं देखी, अपने चारों जानिब से मैं गुजरता रहता हूँ। एक समत ऐसी है जो कभी नहीं देखी, अपने चारों जानिब से मैं गुजरता रहता हूँ। अब जवाल लगती है मुझको सरफराजी भी, अब जवाल लगती है मुझको सरफराजी भी, डूबने की खातिर भी मैं उभरता रहता हूँ। आफताब और शबनम दोनों मेरे दुश्मन हैं, आफताब और शबनम दोनों मेरे दुश्मन हैं, और हवा समझती है मैं निखरता रहता हूँ। आफताब और शबनम दोनों मेरे दुश्मन हैं, और हवा समझती है मैं बिखरता रहता हूँ। इस गजल में भी वतन के लिए एक शेर आ गया कि खूब इल्म है मुझको ये किसी का ज्यादा है,
खूब इल्म है मुझको, ये किसी का ज्यादा है, खार चुनता रहता हूँ फूल धरता रहता हूँ। खूब इल्म है मुझको, ये किसी का ज्यादा है, खार चुनता रहता हूँ फूल धरता रहता हूँ। अपने साए के पीछे भागता हूँ मैं शहजाद, अपने साए के पीछे भागता हूँ मैं शहजाद, ये ज़ियां से ही लेकिन कुछ तो करता रहता हूँ। अपने साए के पीछे भागता हूँ मैं शहजाद, ये ज़ियां से ही लेकिन कुछ तो करता रहता हूँ। ये सफ़र ख़त्म होने वाला नहीं, आगे ही अपने ही सुराख में है जनाब शहजाद अहमद साहब। और अब ख़वातीन हज़रात, मैं आपको लिए जा रहा हूँ अपने पेशावर मरकज़ में कि वहाँ तशरीफ़ फरमा है हमारे मोहतरम शायर जनाब ख़ातिर ग़ज़नवी साहब। ख़ातिर ग़ज़नवी साहब का कलाम। पाकिस्तान और ख़ुसूसी तौर पर आज के दिन के हवाले से चंद शेर पेश करता हूँ कि यही घड़ी थी कि एक ज़ौक़े ताज़ा कार मिला। यही घड़ी थी कि एक ज़ौक़े ताज़ा कार मिला, यही वो दिन था हमें ज़्यादा बहार मिला। यही वो दिन था हमें ज़्यादा बहार मिला, और यही वो साहतें थीं जब लिखी गई तकदीर। यही वो साहतें थीं जब लिखी गई तकदीर, और यही वो लम्हे थे कलियों को जब निखार मिला। यही वो लम्हे थे कलियों को जब निखार मिला, और कफस कफस में बहारों के रंग फैल गए। कफस कफस में बहारों के रंग फैल गए, नफस नफस को उड़ानों का एतबार मिला। कफस कफस में बहारों के रंग फैल गए और नफस नफस को उड़ानों का एतबार मिला। गजल पेश करता हूँ। गो तेरे बाद कोई कहानी नहीं हुई, गो तेरे बाद कोई कहानी नहीं हुई, पर ख़त्म आंसुओं की रवानी नहीं हुई। गो तेरे बाद कोई कहानी नहीं हुई, पर ख़त्म आंसुओं की रवानी नहीं हुई। और शेर है कि चेहरे का रंग धूप की मानिंद जर्द है, चेहरे का रंग धूप की मानिंद जर्द है, ये फसल जिंदगानी की धानी नहीं हुई। ये फसल, शुक्रिया। चेहरे का रंग धूप की मानिंद जर्द है, ये फसल जिंदगानी की धानी नहीं हुई। और बालक की हट थी चांद गिरे मेरी गोद में, बालक की हट थी चांद गिरे मेरी गोद में, चाहत वो आज तक भी सियानी नहीं हुई। बालक की हट थी चांद गिरे मेरी गोद में, चाहत वो आज तक भी सियानी नहीं हुई। और जलवों की सब दुकानों में नायाब तुम हुए, जलवों की सब दुकानों में नायाब तुम हुए, और यूं पहले इस तरह की गरानी नहीं हुई। जलवों के सब दुकानों में नायाब तुम हुए, और यूं पहले इस तरह की गरानी नहीं हुई। और शेर है कि तजरीद ने बनाए नुकूश इस तराब के, तजरीद ने बनाए नुकूश इस तराब के, तजरीद ने बनाए नुकूश इस तराब के, लेकिन उमंग ज़र्फ़ मकानी नहीं हुई। तजरीद ने बनाए नुकूश इस तराब के, लेकिन उमंग ज़र्फ़ मकानी नहीं हुई। और महसूस तो हुई है तपिश दर्द हिजर की, महसूस तो हुई है तपिश दर्द हिजर की, पर आंसुओं की शरह मुआनी नहीं हुई। महसूस तो हुई है तपिश दर्द हिजर की, पर आंसुओं की शरह मुआनी नहीं हुई। और मक्ता पेश करता हूँ। खातिर मैं पा सका नहीं मफहूम आज तक, खातिर
मैं पा सका नहीं मफहूम आज तक, बात आंख से हुई थी जुबानी नहीं हुई। खातिर में पा सका नहीं मफहूम आज तक, बात आंख से हुई थी जुबानी नहीं। शेर है कि जलवों की सब दुकानों में नायाब तुम हुए, और यूं पहले इस तरह की गरानी। यूं पहले इस तरह की गरानी नहीं हुई, जनाब खातिर गजनवी साहब। और अब ख्वातीन हज़रात हम चले जा रहे हैं कराची की जानिब, कि वहाँ तशरीफ़ फरमा है जनाब राग़िब मुरादाबादी साहब। जनाब राग़िब मुरादाबादी का कलाम। क्या बोल रहे जी? पहले दो रुबाइयाँ सुन लीजिए, उसके बाद एक नज्म। रुस्वा न करो नाम सुखनदानी का, रुस्वा न करो नाम सुखनदानी का, ज़्यादा न हो ज़ेरे कदम आसानी का, ज़्यादा न हो ज़ेरे कदम आसानी का। 23 मार्च का तकाजा है कुछ और, मौका नहीं रागिब ये गज़ल खानी का। रुस्वा न करो, रुस्वा न करो नाम सुखनदानी का, ज़्यादा न हो ज़ेरे कदम आसानी का। 23 मार्च का तकाजा है कुछ और, मौका नहीं रागिब ये गज़ल खानी का। एक रुवाय और, ताबिंदगी सुबह उम्मीद आज़ादी, ताबिंदगी सुबह उम्मीद आज़ादी, इंसान का मकसद सईद आज़ादी, और कायद आज़म के बकौल ए रागिब कुफले दर अजमत की किलीद आज़ादी। नज़्म के हिसाब, आज है 23 मार्च, यही उन्वान है। आज का भी दिन है, आज का दिन भी है खुश आगाज़ पाकिस्तान का, आज का दिन भी है खुश आगाज़ पाकिस्तान का, आज हर लम्हा है नक्शे नाज पाकिस्तान का, आज हर लम्हा है नक्शे नाज पाकिस्तान का, सब है खुश परचम है सरफराज पाकिस्तान का, सब है खुश परचम है सरफराज पाकिस्तान का, खालिक़े कौनैन है दमसाज पाकिस्तान का, खालिक़े कौनैन है दमसाज पाकिस्तान का, और कायदे आज़म के सर पर फतह नुसरत का है ताज, कायद आज़म के सर पर फतह नुसरत का है ताज, हम हैं आज़ाद और आज़ादी के हैं रस्म व रिवाज, हम हैं आज़ाद और आज़ादी के हैं रस्म व रिवाज, हम खुदा के फ़ज़ल से हैं हम ख़यालो हम मिजाज, हम खुदा के फ़ज़ल से हैं हम ख़यालो हम मिजाज, ज़ामिने मुस्तकबिले रोशन है इस्लामी समाज, ज़ामिने मुस्तकबिले रोशन है इस्लामी समाज, आज तामीर वतन का ऐद करना चाहिए, आज तामीर वतन का ऐद करना चाहिए, इसकी खातिर हमको जीना और मरना चाहिए, आज तामीर वतन का ऐद करना चाहिए, इसकी खातिर हमको जीना और मरना चाहिए, मेरे आलम ताप की सूरत उभरना चाहिए, मेरे आलम ताप की सूरत उभरना चाहिए, और फातिहाना सब मराहिल से गुज़रना चाहिए। आखिरी बंद है, ऐद करते हैं कि पाकिस्तान के गुन गाएंगे, ऐद करते हैं कि पाकिस्तान के गुन गाएंगे, ऐद करते हैं कि पाकिस्तान के काम आएंगे, ऐद करते हैं कि पाकिस्तान के गुन गाएंगे, ऐद करते हैं कि पाकिस्तान के काम आएंगे, ऐद करते हैं कि हम मेहनत से हुन बरसाएंगे, ऐद करते हैं कि हम मेहनत से हुन बरसाएंगे, ऐद करते हैं कि हम आगे ही बढ़ते जाएंगे,
जश्न आज़ादी मनाएं, आज है 23 मार्च, सर भी सजदे में झुकाएं, आज है 23। आज तामीरे वतन का अहद करना चाहिए, आज इसकी खातिर हमको जीना और मरना चाहिए। जनाब रागिब मुरादाबादी साहब, ख्वातीन हज़रात हमारे इस्लामाबाद मरकज़ में तशरीफ़ फरमा हैं, जनाब अहमद फराज़ साहब, मैं फराज़ साहब से मुल्तमिस कि अपने कलाम से नवाजिए। आप तशरीफ़ लाइए सर। सर आप तशरीफ़ रखिए। खातीन हज़रात, मुझे पता नहीं कि ये तजुर्बा मुशायरे का कहाँ तक कामयाब हुआ, दूसरे तजुर्बों की तरह इसका भी हाल लगता है। एक नज़्म है मेरी, थोड़ी सी उदासी नज़्म है, मगर वतन के हवाले से। नए साल के लिए एक नज़्म। ऐ शुआए सहरे ताज़ा, नए साल की जाओ मेरे सीने में भड़कती है, अभी दर्द की लाओ। मेरी आँखों में शिकस्ता हैं अभी रात के ख्वाब, मेरे दिल पर है अभी शोले गम का परताव। जा बजा जख्म तमन्ना के मेरी खाक में हैं, क्या अभी और भी नावक कफे अफलाक में हैं। हर नए साल की आमद पे ये खुश फहम तेरे फिर से आरास्ता करते हैं दरो बाम अपने, फिर से वामांदा इरादों को तसल्ली देने हम बुला देते हैं कुछ देर को आलाम अपने। गुमशुदा शमों को हम फिर से जला देते हैं, गुलशुदा शमों को हम फिर से जला देते हैं, फिर से वीरानी किस्मत को दुआ देते हैं, किस्मत को दुआ देते हैं। यूं ही हर साल मेरे देश की बेबस खलकत फिर से अदबार के अंबार में दब जाती है, यूं ही हर साल मेरे देश की बेबस खलकत फिर से अदबार के अंबार में दब जाती है, खुद फरेबी के तबस्सुम को सजा लेने से शिद्दत कर भला चेहरों से कब जाती है। मंजिल शौक का अब कोई भी दिल दादा नहीं, मंजिल शौक का अब कोई भी दिल दादा नहीं, वो थकन है कि मुसाफिर सफर आमादा नहीं। मंजिल शौक पे अब कोई भी दिल दादा नहीं, वो थकन है कि मुसाफिर सफर आमादा नहीं। एक नज़र देखिए अम्बोह दर अम्बोह गुलाम जो फकत शूमी तकदीर से वाबस्ता हैं, इनको कुछ भी तो बजुज वादे फरदा न मिला, ये जो खुद साख्ता जंजीर से पाबस्ता हैं। एक नज़र देखिए अम्बोह दर अम्बोह गुलाम जो फकत शूमी तकदीर से वाबस्ता हैं, इनको कुछ भी तो बजुज वादे फरदा न मिला, ये जो खुद साख्ता जंजीर से पाबस्ता हैं। इनका एक एक नफस रहन अगियार के पास, इनका एक एक नफस रहन अगियार के पास, अब तो गमखार भी आते नहीं बीमार के पास। इनका एक एक नफस रहन गम बीमार अगियार के पास, अब तो गमखार भी आते नहीं बीमार के पास। ऐ नए साल करूं मैं भी स्वागत तेरा, तू अगर दिल से मेरे चाक कबाई ले ले। ऐ नए साल करूं मैं भी स्वागत तेरा,
तू अगर दिल से मेरे चाक कबाई ले ले, मैं तो उस सुबह दरख्शां को तमंगर जानूं जो मेरे हाथ से कशकोले गदाई ले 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 दोबारा ए नए साल करूं मैं भी स्वागत तेरा, तू अगर दिल से मेरे चाक कबाई ले ले, मैं तो उस सुबह दरख्शां को तमंगर जानूं जो मेरे शहर से कशकोले गदाई ले ले, जो मेरी खाक को मस्ते मय पिंदार करे, जो मेरे दश्ते वफा को गलू गुरदार। ये नज़्म है, दो तीन शेर गजल के भी। जी जी बता। वो नए साल की नज़्म थी, ये नए दिन की गजल है। किस तरफ को चलती है अब हवा नहीं मालूम, किस तरफ को चलती है अब हवा नहीं मालूम, हाथ उठा लिए सबने और दुआ नहीं मालूम। किस तरफ को चलती है अब हवा नहीं मालूम, हाथ उठा लिए सबने और दुआ नहीं मालूम, मौसमों के चेहरों से जर्दियां नहीं जाती, मौसमों के चेहरों से जर्दियां नहीं लगती, फूल क्यों नहीं लगते खुशनुमा नहीं मालूम, मौसमों के चेहरों से जर्दियां नहीं जाती, फूल क्यों नहीं लगते खुशनुमा नहीं मालूम, रहबरों के तेवर भी रहजनों से लगते हैं, रहबरों के तेवर भी रहबरों रहजनों से लगते हैं, कब कहां पे लुट जाए काफिला नहीं मालूम, रहबरों के तेवर भी रहजनों से लगते हैं, कब कहां पे लुट जाए काफिला नहीं मालूम, सर्व तो गई रुत में कामते गवा बैठे, सर्व तो गई रुत में कामते गवा बैठे, कुमरियां हुई कैसे बेसदा नहीं मालूम, सर्व तो गई रुत में कामते गवा बैठे, कुमरियां हुई कैसे बेसदा नहीं मालूम, आज सबको दावा है अपनी अपनी चाहत का, आज सबको दावा है अपनी अपनी चाहत का, कौन किससे होता है कल जुदा नहीं मालूम, आज सबको दावा है अपनी अपनी चाहत का, कौन किससे होता है कल जुदा नहीं मालूम, मंजरों की तब्दीली बस नजर में रहती है, मंजिलों की तब्दीली बस नजर में रहती है, हम भी होते जाते हैं क्या से क्या नहीं मालूम, मंजरों की तब्दीली बस नजर में रहती है, हम भी होते जाते हैं क्या से क्या नहीं मालूम, हम फराज शेरों से दिल के जख्म भरते हैं, हम फराज शेरों से दिल के जख्म भरते हैं, क्या करें मसीहा को जब दवा नहीं मालूम, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, बहुत खूबसूरत। किस तरफ को चलती है अब हवा नहीं मालूम, हाथ उठा लिए सबने और दुआ नहीं मालूम। अहमद फराज साहब का कलाम। ख़वातीन हज़रात, खूबसूरत कलाम के बाद मैं आपको लिए जा रहा हूँ शहर खुशखसाल कराची की जानिब एक बार फिर, कि कराची में तशरीफ़ फरमा हैं बहुत मोहतरम शायर जनाब जमीलुद्दीन आली साहब। जमीलुद्दीन आली साहब, आपसे दरख्वास्त कि अपने कलाम से नवाजिए। मैं तो इस मौके की मुनासिबत से ही पढ़ूंगा। जी बिल्कुल इरशाद। शेर कहूँ या, और बहुत मुद्दत बात पढ़ रहा हूँ मैं क्योंकि बीमारी मार रहा। शेर कहूँ या नसर लिखूँ, एक याद खजाना लगता है। शेर कहूँ या न
نثر لکھوں ایک یار خزانہ لگتا ہے آج کا دن مجھے ہر عالم میں اچھا ہی اچھا لگتا ہے آج کا دن مجھے ہر عالم میں شکر ہے اہل دل اور بچے اس کو اپنا لیتے ہیں شکر ہے اہل دل اور بچے اس کو اپنا لیتے ہیں کچھ یاروں کو قومی نغمے کچھ یادوں کو راروں کو میرا قومی نغمہ گانا لگتا ہے کچھ یاروں کو میرا قومی نغمہ گانا لگتا ہے کچھ یاروں کو میرا قومی نغمہ گانا لگتا ہے کہ سات صدی کے بعد اکھڑنا اور بھٹکنا دوزخ تھا سات صدی کے بعد اکھڑنا اور بھٹکنا دوزخ تھا پھر جو وطن خود ہم نے بنایا جنت جیسا لگتا ہے سات صدی کے بعد اکھڑنا اور بھٹکنا دوزخ لگتا تھا پھر جو وطن خود ہم نے بنایا جنت جیسا لگتا ہے ایک یاد خزانہ لگتا ہے کہ ملک بہت ہیں دنیا میں پر میری زمین کی بات الگ ملک بہت ہے دنیا میں پر میری زمین کی بات الگ معنی میں بھی عظمت و شوکت نام بھی پیارا لگتا ہے معنی میں بھی عظمت و شوکت نام بھی پیارا لگتا ہے ایک یاد خزانہ لگتا ہے عالی یہ میں مستقبلیات کا بہت کرتا رہتا ہوں نا اس پر ہے عالی پاکستان کا مالک خود اسے قائم رکھے گا عالی پاکستان کا مالک خود اسے قائم رکھے گا تم کہے جاؤ مستقبل ایسا اور ویسا لگتا ہے حالی پاکستان کا مالک خود اسے قائم رکھے گا تم کہے جاؤ مستقبل
ऐसा और वैसा लगता है, शेर कहूँ या नसर लिखूँ, एक याद खजाना लगता है। आज का दिन मुझे हर आलम में अच्छा ही अच्छा लगता है। अली पाकिस्तान का मालिक खुद से कायम रखेगा, तुम कहे जाओ मुस्तकबिल, ऐसा और वैसा लगता है। अली साहब का तरन्नुम आपने सुना। और अब ख़वातीन व हज़रात, आज की इस महफिल टैली मुशायरा के आखिरी शायर, बहुत मोतबर नाम हमारे बुज़ुर्ग शायर जनाब ताबिश दहलवी साहब, आपसे मैं मुल्तमिस कि अपने कलाम से नवाजिए। एक नर्म है, उन्वान है इसका, इरशाद। खुल्दे बाज़याफ्ता पाकिस्तान, कुदसियो अजमत आदम के तराने गाओ, आज फिर बार गए कुछ का मरदूद इंसान, आज फिर बार गए कुछ का मरदूद इंसान, शोर शे दहर हुआ जिसका अनासिर का खमीर, शोर शे दहर हुआ जिसके अनासिर का खमीर, जिस पे तोहमत रही बेहुरमतिये खुल्द बरी, अर्श आज़म पे किया जिसको फरिश्तों ने हकीर, जिसका मकसूम है बेताबिये दिल सोज़े हयात, जबर हस्ती है फ़कत जिसकी मताए तकदीर, दोनों आलम के अलावा जिसे बख्शिश में मिले ना रसा फिक्र दिले खस्ता बेदार ज़मीर, अपनी तख्लीक की अजमत पे हुआ है नाजा, आज वो बार गहे कुछ में मरदूद नहीं, खित्ते पाक जो मेहनत से किया है हासिल, खुद भी है बागे इलम, खुद भी है फिरदौस से बरी, बारिश अनवार की जारी है फलक से पहम, तीरगी का किसी गोशे में गुमा तक भी नहीं, महो खुर्शीद की तनवीर से होकर ज़रखेज़, कोई मौसम हो ज़रो सीम उगलती है ज़मीन, मरमरी जिस्म हैं गैरत दहे हूरो गिल्मा, यानी जन्नत में नहीं कोई भी उन जैसा हसीन, एक एक मौज में है कंद मुकर्रर का मज़ा, रश के तस्नीम है हर चश्मे आब शीरीं, रात दिन सारी फ़ज़ाएँ हैं मअत्तर गोया, मौसम में गुल के अलावा कोई मौसम ही नहीं, रात दिन सारी फ़ज़ाएँ हैं मअत्तर गोया, मौसम में गुल के अलावा कोई मौसम ही नहीं, कर लिया जन्नत गुमगश्ता को हासिल उसने, कुस्सियो अजमत आदम के तराने गाओ। अरे भाई काटो। ख़वातीन हज़रात, रात दिन सारी फ़िज़ाएँ हैं मअत्तर गोया, जनाब ताबिश दहलवी साहब अपने कलाम से नवाज रहे थे। इसके साथ ही ये महफिल टैली मुशायरा अपने अख्तिताम को पहुँची। मैं तमाम सेंटर्स पर मौजूद हमारे इंतहाई मौज़ शुरा कराम का इंतहाई मशकूर कि वो हमारे साथ शामिल रहे इस बज़ में, और साथ ही साथ तमाम सामईन कराम हाज़रीन महफिल का भी शुक्रगुज़ार कि वो इस महफिल की रौनक बने रहे। जनाब अहमद अदीम कासमी साहब के इस शेर के साथ आपसे इजाज़त तलब करूँगा कि खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फसल गुल के जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।